على الحمد ومفتاح لذكره وسببا للمزيد من فضله ودليلا على آلائه وعظمته والصلاة والسلام على عبده وأمين وحيه وخاتم رسله سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. موضوع آج کا جیسا کہ آپ کے علم میں ہے وجود مبارک کے حضرت امام سید الساجدین زین العابدین علی بن حسین اچھا میں ہمیشہ پوچھتا ہوں آپ کو میری آواز واضح آ رہی ہے یا گونجتی بھی آ رہی ہے گونجتی بھی آ رہی ہے آواز درود بھیجو مبارکہ جو میں نے آپ کے سامنے صحیح ہے اب صحیح سر آئے مبارکہ جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی پروردگار عالم امامت کا تعارف مختصر الفاظ میں فرما رہا ہے کہ وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا ہم نے کچھ کو ان میں سے کچھ کو امام بنایا ہم نے امام بنایا يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا یہ ہمارے امر کے ذریعے ہدایت کرتے ہیں لما صبروا ان کی خصوصیت صبر کی ہے یہ مقام صبر پر ہیں وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ اور اگر اس کا تمام نتائج کو سامنے رکھتے ہوئے تمام کی تمام چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے ترجمہ کیا جائے آسان ترین تو یہ ہوگا کہ یہ صرف اور صرف ہماری آیتوں پر ایقان اور یقین رکھتے ہوئے عمل کرتے ہیں اور ہدایت کرتے ہیں پھر میں پوچھا ہوں آواز آپ کو اب واضح آ رہی ہے نا بالکل کیونکہ کوئی 15-20 منٹ یہاں مولانا آپ کی آواز بالکل سمجھ میں نہیں آئی تو پھر کیونکہ جو مومنین جگہ تبدیل کرنا اس سے یہ اشارہ مل رہا ہے کہ آواز صحیح نہیں آ رہی تو سرکار میں کتنی دفعہ پوچھوں آپ سے اب آ رہی ہے آواز صحیح نہیں آ رہی آواز صحیح آ رہی ہے آپ حضرات کو پیچھے آ رہی ہے صحیح جی اچھا ہمیشہ ایسا ہوتا ہے کہ مولانا کی وجہ سے مجمع کو گرمی برداشت کرنی پڑتی ہے آج آپ کی وجہ سے مجھے گرمی برداشت کرنی پڑے گی لیکن آواز صحیح سے اب آواز صحیح ہو گئی ہے کیونکہ مجھے خود احساس ہو رہا تھا کہ آواز میری گونج کے بڑی عجیب انداز سے آ رہی ہے تو پروردگار عالم نے 3-4 خصوصیات بتائیں ہم نے امام بنایا اور ایک اور خصوصیت کیا ہے ان کی کہ جو ہم نے امام بنایا وہ یہ کہ وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا یہ ہمارے امر کے ذریعے ہدایت کرتے ہیں اور پھر ایک اور خصوصیت کیا ہوئی لَمَّا صَبَرُوا یہ صبر کرتے ہیں چوتھی خصوصیت صرف اور صرف آسان الفاظ میں ہماری آیات کو دیکھ کر اس پہ یقین رکھتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں اور عمل کرتے ہیں ہدایت کرتے ہیں خلق خدا کی تو امام بنایا ہے پروردگار عالم نے اور پھر پروردگار عالم کے علاوہ کوئی کسی انسان کو امامت کا عہدہ نہیں دے سکتا یہاں سے ایک بہت آسان سی اور سادی سی لیکن نہایت ہی بھاری بھرکم وزنی اور ثقیل ایسی بات کہ جو اس آیت میں بیان کی جا رہی ہے کہ کائنات جس کا بوجھ نہیں اٹھا سکتی وہ اس آیت میں پروردگار عالم بیان فرما رہا ہے کہ امام بنایا کس نے خدا نے کس کو بنایا امام کچھ انسانوں کو کیوں بنایا ہدایت کریں خصوصیت کیا ہے صبر کے مرحلے پر ہیں یعنی وہ خدا
जिसने कुछ लोगों को इमाम बनाया, पहले बनाने वाले की खसूसियात पर तवज्जो कीजिए और फिर खसूसियात पर तवज्जो कीजिए जिसको बनाया गया। जिसको बनाया गया इमाम और जिसने बनाया, अगर वो हर लिहाज से एक दूसरे के मुशाबे हैं तो बात समझ में आती है, लेकिन अगर किसी भी लिहाज से एक दूसरे के मुशाबे नहीं हैं तो ये बड़ा कठिन मरहला है। मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, मैं अर्ज़ क्या करना चाह रहा हूँ, तवज्जो फरमाइए, वो ये कि परवरदिगार आलम ने इमाम बनाया। अब ज़रा परवरदिगार आलम के बारे में गुफ्तगू कर लीजिए, वो तमाम बातें जो आपको पता हैं परवरदिगार आलम की, ना बीवी है ना बच्चे, ना उसे सर्दी लगती है ना गर्मी, ना भूख ना प्यास, ना रहने के लिए घर चाहिए, ना दुश्मनों से छुपने के लिए कोई मकान चाहिए, ना दुश्मनों को दूर भगाने के लिए असलहा चाहिए। यानी तमाम जिन कैद जिस कैदोबंद में, जिन क़ुयूदात में बशर लिपटा हुआ है, परवरदिगार उससे बाहर है, क्योंकि वो मादा नहीं है। मैं नहीं कह रहा मुजर्रद है, मैं कह रहा हूँ मादा नहीं है, मादे और मादिया से मावरा है। तो इमाम बनाने वाली ज़ात जो है वो मादे और मादिया से मावरा, जो इमामत का बोझ उठाए वो मादे की कैद में मुकैद रहकर उठाए। तो इमामत की पहली फजीलत ये है, बुनियादी तरीन फजीलत ये है कि जो मादे से, ज़मान से, ज़मानियात से, मकान से, मकानियत से मावरा है, वो अपनी हिदायत का बोझ डाल रहा है अपने बंदे पर कि जो मादे और मादियात में मुकैद है, जो ज़मान और ज़मानियात में मुकैद है, जिसके रिश्ते भी हैं उसको रिश्तों का पास भी करना है, जिसकी जिस्मानी ज़रूरियात भी हैं, जिसको भूख भी लगती है, जिसको प्यास भी लगती है। अब अगर ऐसी मखलूक, ऐसे खालिक की हिदायत का बोझ उठाए तो अब मुझे आप बताइए कि कोई कायनात में उसके बराबर हो सकता है। तवज्जो फरमाई यहाँ तक आपने, अगर आपने ये बात गौर से सुन ली तो अब अगले मरहले पर आइए। खुदावंद तबारक व तआला तारुफ शायद मेरे ख्याल से नहीं फरमा रहा बल्कि इशारा करना चाह रहा है कि देखो जो हमारी हिदायत का बोझ उठा ले उसके लिए सबसे पहला मरहला है मरहला सब्र, लम्बा सब्र हूँ, और उसके बाद वो सिर्फ हमको देखे, क्योंकि यहदूना बेअम्र है ना, ये हमारे अम्र के ज़रिए हिदायत करते हैं। यानी क्या मतलब, इनको किसी किताब की ज़रूरत नहीं है, इनको किसी लिखत पढ़त की ज़रूरत नहीं है, ये किसी मदरसे में नहीं जाते, किसी मकतब में नहीं जाते। अब यहाँ से आप मज़ीद तवज्जो फरमाइए, बशरियत का जहन क्या कहता है, बशरियत का इंसान का जहन उलझा हुआ है यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस, मदरसे, मकतब, इनमें जो यहाँ से इल्म निकल कर आए इंसान उसको बड़ी आसानी से मान लेता है। ये आपने देखा दो साल तीन साल जो पिछले गुजरे इसमें कि ये कहाँ से इत्तला आई है। यानी दुनिया की हर जड़ी बूटी को खाने का हुक्म दिया गया यूट्यूब के ऊपर और गूगल के ऊपर, और दुनिया की हर जड़ी बूटी से भपारे लेने और स्टीम लेने का कहा गया, लेकिन आप ये कह रहे हैं कि ये आया कहाँ से है। लिहाजा बशर का जहन तालीमी इदारों की गिरोदार में, तालीमी इदारों के बखेड़े और झमेले में गिरफ्तार है। इमाम की रूह और इमाम का जहन अगर मुतवज्जे है तो आलम गैब की तरफ। तो लिहाजा आप मुझे ये बताइए कि हम और आप जो अलिफ ज़बर आ बे ज़बर बा में उलझे हुए हैं, उसके इल्म का मुकाबला तो छोड़ दीजिए, क्या बर्दाश्त कर पाएंगे उस ज़ात के इल्म को कि जो गैब की तरफ देखकर ज़मीन पर चले। वो हस्ती के जो दुनियावी कवानीन को देखकर, वो हस्ती के जो दुनियावी कवानीन को देखकर दुनियावी कवानीन के मुताबिक अमल कर रही थी, उलुल अज़्म पैगंबर उसके दुनियावी इल्म को बर्दाश्त न कर पाया। मैं मिसाल दूं आपको, खिजर ने किश्ती में सुराख किया, बच्चे को कत्ल किया, गिरती हुई दीवार की तामीर की, मूसा बर्दाश्त न कर पाए। उलुल अज़्म पैगंबर हैं, जो खिजर ने वजूहात बताई तो वह आपकी समझ में भी आ गई, मेरी समझ में भी आ गई। तो मूसा की समझ में ना आया, एतराज़ कर बैठे इतने वाज़े और बदही मसले पर खिज़र के पास, जो उन मसाइल की तौजीह और तावील थी, जो रीज़निंग थी, जो इफ़हाम और तफहीम की बुनियादें थी, जब खिज़र ने बताया तो हम सब की बात समझ में आ गई। भाई सादा सा मसला था, तुमने ये क्यों ना समझा कि मैं खिज़र हूँ, मैंने किश्ती में सुराख किया, शायद इससे एक अहम तर मसलहत हो। एक शख्स आता है और वो बड़े बोसीदा से लिबास में आता है, आपने सरकार आपके पास तो बड़े पैसे हैं, आप इतना गंदा संदा गलीसा लिबास क्यों पहने हुए हैं, कोई ख़ास वजह है क्या?
तो आप इस तरह से बात करते हैं, मैंने आप पर एतराज़ किया, आपने यूँ किया। आप कह सरकार पूछ तो लेते हैं, आप कोई वजह तो होगी, हम छुप के निकलना चाहते थे, हमें कोई ना पहचाने, हम हुकूमत की तरफ के इदारे से आए जो हमें कोई ना पहचाने, तो कोई वजह होगी। किश्ती में सुराख किया, बता दी वजह इस वजह से थी, जब बादशाह आएगा देखेगा किश्ती में सुराख है, छोड़ देगा। बच्चे को क्यों कत्ल किया, उसकी वजह ये थी कि अपने माँ बाप के साथ ये सलूक करता। गिरती हुई दीवार की क्यों तामीर की, दीवार में ख़जाना था दो यतीम बच्चों का, उनके वालदैन बड़े नेक थे, रहमदिल थे, रहमत मिन रब्बिक, तुम्हारे परवरदिगार की रहमत का ये तकाजा था कि इनका ख़जाना बचा रहे, अगर दीवार गिर जाती ख़जाना ज़ाहिर हो जाता, लुटेरे चोर उचक्के उठाकर ले जाते। ये तीन जो तीन इल्म थे ये लौह महफूज से नहीं पढ़े थे जनाब खिज़र ने, ये दुनियावी तावीलात इसकी थी, ये मशीयत इलाही का वो राज नहीं है जिसके आगे मना किया गया कि अब इससे आगे मत पूछना, ये वो अहद नहीं है जिसकी वजूहात नहीं बताई गई हो अहद इलाही को लेते वक्त अम्मा मासूमीन से, ये वो चीज़ें हैं जो ज़रा सा भी ज़ोर डाले इंसान जहन पर तो शायद पूछ ले। जनाब मूसा हैरत ज़दा क्यों रहे, इस वजह से कि बज़ाहिर कोई दलील समझ में नहीं आ रही थी, उधर से खिज़र इतने बरगुजीदा पैगम्बर, बरगुजीदा बंदे खुदा के, तो ये काम क्यों किया, मूसा परेशान हो गए। तो दुनियावी सतह पर इल्म को देखने के बावजूद उलुल अज़्म पैगंबर उस इल्म को बर्दाश्त ना कर सके, तो मुझे ये बताइए कि जो इमाम आलम गैब को देखकर दुनिया की हिदायत कर रहा हो उसके इल्म का मुकाबला कैसे हो सकता है। तो यहाँ पर सब्र चाहिए, किस बात में सब्र चाहिए, इस बात में सब्र चाहिए कि कल कोविड-19 आया था, मैं आपसे कहता कि सरकार खूब ठंडी चीज़ें खाइए, सिरका पीजिए, खट्टी चीज़ें खाइए, आपका गला बंद हो जाएगा, बुखार होगा शदीद, लेकिन 3 घंटे बाद उतर जाएगा और फिर आप सही हो जाएंगे। दुनिया मेरा मजाक उड़ाती, तमस्कुर उड़ता, अमामे का, अबा का, कबा का, कोमर नजफ़ का, तो मुझे सब्र करना पड़ता या नहीं पड़ता। मैं मिसाल दे रहा हूँ, अगर मैं ऐसा कहता और फ़र्ज़ कीजिए मुझे सलमान फ़ारसी ने ख्वाब में आकर बताया होता, आप क्या कर लेते, तो मुझे सब्र करना पड़ता। जब भी इंसान ऐसे इल्म को आश्कार करेगा जो आलम गैब से लेकर आया है, कुछ लोग तमस्कुर भी उड़ाएंगे, कुछ हवा और हविस की वजह से मुखालफत करेंगे, कुछ हसद करेंगे, इन तमाम की मुखालफत बर्दाश्त करनी पड़ेगी सब्र के ज़रिए। यहाँ तक आपने गौर फरमाया, बहुत शुक्रिया। अब आगे बढ़िए, वह कानू भी आयात है ना यूकिनू या दूना भी अमर ना, हमारे अमर के ज़रिए हिदायत करते हैं। लिहाजा यहाँ तक बात वाज हो गई, एक दुरूद पढ़े मोहम्मद आल मोहम्मद, शुक्रिया। अब जिस इमाम से के बारे में, जिस हस्ती के बारे में आज मौजू रखा गया है, इमाम सज्जाद, किस तरह से उन्होंने सब्र किया और 35 बरस के अरसे में जो कार इमामत अंजाम दी इमाम ने क्या था, खुद ये 35 बरस मामूली 35 बरस नहीं है, और इस पर यकीन कीजिए कि एक शायद 2 या 3 या 4 अशरे चाहिए। कि मैं अपने इल्म का रोब नहीं झाड़ रहा, किताबों में मौजूद है सारी चीज़ें, मुझ पर इल्हाम नहीं होता ना ही वही आती है। तो अगर 4 या 5 अशरे भी पढ़े जाएं तो शायद कम हो 35 बरस के अरसे पर। और जाहिर सी बात है कि जब इंसान को मौजू देता है फिर उसके बाद मुताला करता है, शुरू करता है, किताबें खोलता है, किस जाविये से देखा जाए चीज़ों को, और सिर्फ हमारे यहाँ एक बीमार इमाम जिन पर चंद घंटे का और चंद दिनों के लिए नासाजी तबीयत थी, अलील थे और बीमार पड़ गए, तो अब उनको हर जगह पर बीमार इमाम, बीमार इमाम, बीमार इमाम, सरकार बीमार इमाम, ये एक दफ़ा कभी कभी मरसी उस सलाम में नौहे में मिंबर से एहानत तक चले जाते हैं बीमार इमाम। जिस तरह से हम बीबियों के सफ़र का जब जिक्र करते हैं करबला से कूफे, कूफे से शाम, तो हम मसाइब का जिक्र करते करते तौहीन में और बेहतरामी और जसारत और गुस्ताखी हो जाती है हमसे। लिहाजा इन चीज़ों का बड़ा ख्याल रखा की जाए, किस तरह से बात की जाए इमाम के बारे में। अहम तरीन जो मसला है इमाम की ज़िंदगी में वो क्या है, अगर आपसे पूछे और इमाम ने क्या किया। इमामत के 2 पहलू हैं, एक कुल्ली पहलू यानी हर इमाम को वहाँ देखकर यहाँ काम करना, तवज्जो वहाँ देखकर काम यहाँ कर, ये तो जनाब अमीर से लेकर हज़रत हुज्जत तक, और मौलाना हजरात को उसूल काफ़ी तौज़ीह मसाइल खोल के पढ़ाना है आपको, तो पहले तो ये समझ लीजिए। जब नौजवान बच्चों से कहा जाए भाई देखिए इमाम से दुआ कीजिए, इमाम मुश्किलात को हल करेंगे, इमाम ज़माना, इमाम ज़माना, इमाम ज़माना, मतलब ये महाराजे क्या हैं, अरे महाराजे से खुद पूछो जो वो कहें, अगर मैं वो बता दूं जो महाराजे अपने बारे में कहते हैं तो आप कहेंगे मौलाना को तमीज़ नहीं है महाराजे के बारे में गुफ्तगू करने की,
مراجع سے خود پوچھیے امام کے بارے میں آپ اپنے آپ کو کیا سمجھتے ہیں، تو جو وہ بتائیں اس کے مطابق اپنا عقیدے کو درست کیجیے گا، ورنہ یہاں امام کی فضیلت گناتے گناتے اگر مراجع کے بارے میں مجتہدین فقہا کے بارے میں کچھ بات کی جائے تو ذہن اس حد تک آلودہ ہو چکے کہ مولانا نے مراجع کی توہین کر دی. جا کے مرجع سے خود پوچھیے یا اس سے پوچھیے جو مراجع سے پوچھ کے آیا ہو، جس سے مرجع تقریب نے خود کہا ہو کہ میری حیثیت کیا علی ابن ابی طالب کے سامنے، جن سے کہا ہے وہ جملے اگر آپ کو وہ حضرات بتا دیں تو آپ یقین نہیں کر سکتے کہ آپ کے مرجع تقریب نے امین مومنین کے مقابلے میں اپنی اس حیثیت کو گردانا ہے. لہذا نکلیے ذرا باہر، کھلی فضا میں آ کر سانس لینا سیکھیے، دماغ کی کھڑکیوں کو کھولیے تاکہ تازہ ہوا لگے اور ذرا خون کیا ہے. بہرحال چلتے ہیں موضوع پر. ایک تو کلی طریقہ امام کا، کلی سیرت جو ہر امام کو کرنی ہے، وہ کیا؟ عالم غیب کو دیکھ کر عالم دنیا میں ہدایت کرنی ہے. ایک تو یہ مسئلہ. دوسرا مسئلہ کیا؟ ہر امام کی زندگی میں کچھ خاص واقعات رونما ہوئے ہیں، ان واقعات کی مناسبت سے امام کو کوئی نہ کوئی رد عمل ری ایکشن دکھانا ہے، امام کو اپنا بیہیویئر رکھنا ہے اور زندگی اس انداز سے گزارنی ہے. اگر سید سجاد کے زمانے میں کوئی فتنہ کھڑا ہو رہا ہے تو ضروری نہیں ہے کہ وہ فتنہ امام موسیٰ کاظم کے زمانے میں ہو. امام موسیٰ کاظم اور امام سجاد علیہ السلام کو دونوں کو عالم غیب کو دیکھ کر ہدایت کرنی ہے، لیکن ساتویں امام کے زمانے کا فتنہ جو ہے وہ ایک الگ ہے، لہٰذا اسے الگ طریقے سے ڈیل کرنا پڑے گا. امام سجاد کے زمانے کا فتنہ ایک الگ ہے، اسے ایک الگ طریقے سے ڈیل کرنا پڑے گا. بالکل جس طرح سے انبیاء نے، جناب موسیٰ نے کسی اور طرح سے تبلیغ کی، جناب عیسیٰ نے کسی اور طرح سے تبلیغ کی، جناب نوح نے کسی اور طرح سے تبلیغ کی، ختمی مرتبت نے کسی اور طرح سے تبلیغ کی، تو یہ بات آپ کے ذہن میں رہے. لہٰذا ہم اس موضوع پر تو بحث نہیں کریں گے کہ امام سجاد ہمیشہ خدا کے احکامات کو دیکھ کر، لوح محفوظ سے لے کر عالم غیب کو دیکھ کر ہدایت کا کام انجام دیتے رہے. یہ تو ہمارے عقائد میں سے ہے، کسی کو اس میں رتی برابر بھی شک ہو تو دوبارہ اشہد ان لا الہ الا اللہ کہہ لے، کیونکہ اس کا ایمان چلا گیا، اور استغفار بھی کرے. لہٰذا اس میں تو کوئی شک نہیں. لیکن اگر ہم امام سجاد کے زمانے میں دیکھیں واقعات کو، تو آپ کو بہت سارے سبق ملیں گے اگر کانوں کو کھول کر اور آنکھوں کو کھول کر دیکھیں. امامت چلی جناب امیر سے ختم ہوئی حضرت حجت بارہویں امام پر، اسی دوران مختلف امام زادے آئمہ کی ہی نسل سے تعلق رکھنے والے سادات، نوجوان، جوان، ادھیڑ عمر، ان کی بھی زندگی چل رہی ہے. پہلے امام جناب امیر امام حسن، امام حسین، سید سجاد امامت کے سلسلے کو گنتے رہی ہیں، اور یہاں آئمہ کی نسل سے تعلق رکھنے والی ان کی اولاد نرینہ، یعنی ان کے بیٹے، پوتے، پڑ پوتے، ان کا سلسلہ چل رہا ہے. یہ تاریخ میں مسلسل قیام کرتے رہے، تلوار اٹھاتے رہے، بنو امیہ کے خلاف، کبھی بنو عباس کے خلاف. جو سلسلہ امامت تھا اس نے کبھی حکم نہیں دیا کہ ہم ان کی تائید کرتے ہیں یا ہم ان کے ساتھ ہیں یا حکومت حاصل کرو. آپ کو تاریخ میں کوئی ثبوت نہیں ملے گا. امامت کر رہی ہے کام ہدایت کا حکم خدا کے مطابق، اور امام زادے مسلسل تلوار اٹھا رہے ہیں اپنے اجتہاد کے مطابق. یہ ایک الگ مسئلہ ہے کہ ان کو اس اجتہاد کی اجازت امام کی جانب سے ملی تھی یا نہیں. بہت سے اصحاب امام صادق، امام باقر، بعض معذرت بعض امام سجاد، امام باقر اور امام صادق کے بعض اصحاب، ان کا فتویٰ یہ تھا کہ بنو امیہ کی حکومت کے خلاف جنگ کرنا واجب ہے. امام کے شاگرد تھے، اجتہاد کی اجازت ہے، آپ کوفے میں بیٹھے ہوئے لمحہ با لمحہ آپ پوچھ تو نہیں سکتے، اور امام اجازت دے رہے ہیں. جو کرے گا تمہاری بات کو سنے گا، اگر غلط ہوا تو اس کو تم کو ایک اجر ملے گا، اس کے پاس بھی حجت ہے. اگر تم نے غلط اجتہاد کیا، جان بوجھ کر، حق نہیں تھا، تو تمہیں گناہ ملے گا، واصل جہنم ہو جاؤ گے. لہٰذا اس بنیاد پر وہ لوگ کہ جن کو فتویٰ دینے کی اجازت تھی امام کی زندگی میں ہی، وہ بعض تاریخ میں ملتا ہے، رجال کی کتب میں ملتا ہے کہ انہوں نے یہ کام کیا. لیکن جو میرا مطمع نظر ہے وہ یہ کہ سلسلہ امامت نے کبھی بھی اپنے آپ کو ان امام زادوں سے منسلک نہیں کیا جو تلوار اٹھا رہے تھے. امام موسیٰ کاظم کا خط پڑھیے آپ اپنے کزنس اور بھائیوں کے نام، امام رضا علیہ السلام کو دیکھیے آپ،
امام محمد باقر، امام جعفر صادق کو دیکھیے، امام سجاد کو دیکھیے، آپ ان تمام کو دیکھ لیجئے، یہیں سے زیدی فرقہ وجود میں آیا، کیونکہ وہ زید ابن علی یعنی امام سجاد کے بیٹے جناب زید کو مانتے ہیں، کیونکہ ان کا عقیدہ یہ ہے زیدی فرقے کا، نہ زیدی سادات کا. زیدی سادات کی بات نہیں کر رہا میں، زیدی فرقے کی بات کر رہا ہوں، کہ جو جناب زید پر آ کر رک جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں امام برحق وہ ہے کہ جو تلوار سے جہاد کرے، لہٰذا امیر المومنین نے جہاد کیا، امام حسن نے تلوار سے جہاد کیا، امام حسین نے کیا، اور اس کے بعد وہ آ جاتے ہیں جناب زید تک، کہ جناب زید کو ہم امام مانتے ہیں. تو ایک فرقہ زیدیہ پروان چڑھا کہ جو یہ کہتا ہے کہ جہاد بالسیف، تلوار کے ذریعے جہاد کرنا واجب ہے، جو یہ کرے گا وہ ہوگا امام. ان کی غلطی کیا ہے؟ یہ افعال امام کے ذریعے امامت کو پہچاننے لگے. مذہب اثنا عشری بارہ امامیوں کا نظریہ یہ ہے کہ رسول خدا کی حدیث کے مطابق ائمہ کو پہچانو. امامت کو پہچاننے کے سلسلے میں ائمہ کے امام کے عمل کو مت دیکھو، ورنہ کبھی تمہیں تمہارا امام دکھے گا جس نے عصر کی نماز نہیں پڑھی تو تم کیا کر لو گے؟ واقعہ آپ کے سامنے. لہٰذا وہ اس طرف چلے گئے. اور آج ہمیں بارہ امامیوں میں بھی یہ بات ملتی ہے کہ جو حکومت کے خلاف ایک جو مظاہرے اور یہ سب چیزیں نہ کرے، جو حکومت کے خلاف کھڑا نہ ہو، جو حکومت کے سامنے تصادم کی پالیسی کو نہ اپنائے، وہ شیعہ ہے ہی نہیں. اس عقیدے کا عقیدہ تشیع سے کوئی تعلق نہیں ہے. تسلسل امامت کو اگر آپ دیکھیں تو وہاں پر اس طرح کا کوئی عقیدہ نہیں ملتا، تسلسل امامت کو. اب آپ دیکھیے کہ امام سجاد کے زمانے میں واقعہ حرہ ہوا، واقعہ مدینہ ہوا، جہاں مدینہ میں یزید کی فوجوں نے آ کر کئی دن تک نہ کسی کی عزت بچی، نہ آبرو، نہ مال، نہ جان، خون کی ندیاں بہ گئیں مدینہ کی گلیوں میں. واقعہ حرہ ہوا، عبداللہ ابن زبیر کا قیام ہوا، قیام مختار ہوا، قیام توابین ہوا. کتنی مسلح جد و جہدیں اٹھیں، قیام مختار، قیام توابین، مدینہ کے لوگوں کی بغاوت، مدینہ میں آ کر قتل و غارت گری، واقعہ حرہ. یہ پانچ واقعات ہوئے کہ نہیں ہوئے؟ آپ مجھے یہ بتائیے کہ امام نے کبھی اپنی 35 برس کی زندگی میں قصائی سے کہا کہ دیکھ واقعہ حرہ میں اس طرح سے لوگوں کو شہید کیا گیا. آج کی کربلا وہ ہے. 35 برس بہت ہوتے ہیں، کربلا پرانی ہو گئی. امام نے کبھی نہیں کہا وہ 35 برس پہلے کی کربلا تھی. آج کی کربلا واقعہ حرہ ہے، آج کی کربلا قیام مختار ہے، آج کی کربلا واقعہ توابین ہے. وہاں پر بھی محبان اہل بیت شہید ہوئے تھے. لہٰذا امام، اگرچہ وہ لوگ بیچارے مظلومیت کے ساتھ شہید ہوئے، اگرچہ وہ لوگ بے گناہ شہید ہوئے، اگرچہ وہ لوگ بے خطا شہید ہوئے جنہوں نے ان واقعات میں قیام کیا، جتنے بھی لوگ شہید ہوئے، لیکن امام نے کبھی بھی ان کا ذکر اپنے جد کی، اپنے بابا کی شہادت کی طرح نہیں کیا. ہمیشہ اگر ذکر کیا، 18 بنی ہاشم کے جوانوں کا ذکر کیا، لیس لہم علی وجہ الارض شبیہ. تو آپ کو سمجھنا چاہیے کہ آپ اس حقیقت سے کتنا نزدیک ہیں آج کے دور میں جو آپ کے امام نے آپ کو بتائی، اور اس ڈھکوسلے سے کتنا نزدیک ہیں کہ جو امام کے فرمان کے ساتھ جن ڈھکوسلوں کو، جن ناخالصیوں کو جوڑ دیا گیا. اس کو آپ سمجھیں، آپ حکومت کے خلاف ہیں، آپ حکومت کے حامی ہیں، سڑک پہ نکلنا، مظاہرہ کیجئے، حکومت کے خلاف جائیے، حکومت کی حمایت کیجئے، مخالفت کیجئے. ملک میں قانون موجود ہے، تمام چیزیں موجود ہیں، پیٹیشن لکھیے، وہ سب چیزیں ہیں. جس پارٹی میں جانا جائیے، جس کے خلاف آپ کو تقریر کرنی، ملک آزاد ہو رہا ہے، آپ کسی کے خلاف، میں کسی کے خلاف، آپ کی جو کرنا کیجئے. ملک میں قانون موجود ہے، واضح ہے. ایک پولیٹیکل اسٹرگل ہے، پولیٹیکل ہمارا ایک سیٹ اپ ہے، اور بقول اب مان لیجئے، فرض کیجئے مثلا کہ کہہ سکتے ہیں جمہوریت ہے. اب یہاں پہ جمہوریت پروسیس کا نام نہیں ہے سرکار، جمہوریت طرز تفکر کا نام ہے. الیکشن ہو جانے کو جمہوریت نہیں کہتے، ورنہ ملکیت. تو یہ بھی ایک مسئلہ ہے کہ آپ لوگ خوش ہوتے ہیں اور آپ کو لفظ دے دیے گا آمریت، ڈکٹیٹرشپ. دیکھیے، لوگوں کو اس سے کوئی غرض نہیں ہے کہ آمریت ہے، ڈکٹیٹرشپ ہے، جمہوری حکومت ہے، کیا ہوا کیا نہیں ہوا. عام عوام کو اس سے کوئی غرض نہیں ہے. وہ چاہتے ہیں جب میں سڑک پر نکلوں تو میرے بچے خیریت کے ساتھ اسکول پہنچ جائیں، ٹماٹر آلو کیا کلو روپے مل رہا ہے، سڑکیں خراب ہوں یا نہ ہوں، پانی آ رہا ہے،
تعلیم ہے، عوام اپنی فیسلٹیز چاہتی ہے۔ عوام اپنی، کینیڈا میں کبھی کوئی تظاہر مظاہرے کیوں نہیں ہوتے، اٹھا پٹک کیوں نہیں ہوتی، سوئٹزرلینڈ میں کیوں نہیں ہوتا کبھی کچھ، بہت سے ملک ہیں یورپ کے جہاں کیوں نہیں ہوتا، ہاں فرانس میں ہوتا رہتا ہے۔ آپ کہیں تو مولانا فرانس کی مثال، لیکن اکثریت آپ مجھے بتائیے کن ملکوں میں ہو رہا ہے جہاں پہ ایک عجیب ڈسٹرب قسم کی کمیونٹی موجود ہے۔ بہرحال نہ سیاست میرا شعبہ ہے نہ بات کرنا چاہتا ہوں، میں یہ جو بات کر رہا ہوں پولیٹکس پہ بات نہیں کر رہا، کوئی بات میں کہے کہ مولانا آپ تو پولیٹکس کے ممبر پہ خلاف ہیں، پولیٹکس پہ بات کر رہے تھے، میں بات کر رہا تھا اس بنیاد پر کہ سوشیو پولیٹیکل ایشوز کس طرح سے انسان کی زندگی پر اثر ڈالتے ہیں۔ پولیٹکس الگ ہے، سوشیو پولیٹیکل ایشوز الگ ہے، اور پولیٹیکل سائنس بحیثیت علم الگ ہے۔ جو ممبر میں بات کی جاتی ہے پولیٹیکل پولیٹکس اور سیاست، میں اس کے خلاف ہوں۔ اب یہ میری مرضی ہے سرکار، میں خلاف ہوں اس کے، آپ اس کے حامی ہیں تو ہو جائیے، آپ بانیان سے کہیے گا اگلے سال مولانا کو مت بلائیے، ٹھیک ہے وہ آپ کا مسئلہ ان کا، لیکن میں اپنے نظریات کو تو پیش کر سکتا ہوں نا ممبر سے۔ لہٰذا امام سجاد کے سامنے دیکھیے، آپ امامت کو دیکھیے، کبھی بھی امامت نے، امام زادے جو قیام کرتے رہے، کتاب الحجت کے اندر جناب زید ابن علی یعنی امام سجاد کے جو بیٹے زید تھے، جن سے زیدی سادات منسوب ہیں اور جن سے فرقہ زیدیہ منسوب ہے، ان کے بارے میں دیکھیے جا کر امام صادق نے کتنی تعریف کی کہ جب امام کے صحابی نے کہا کہ زید کا آدمی میرے پاس آیا اور مجھ سے کہا کہ ہم مسلح جد و جہد کرنا چاہ رہے ہیں، تم ہمارے ساتھ اٹھو کھڑے ہو، تو میں نے اس کو منع کر دیا اور ایک بڑے قرآن کی آیات اور حدیثوں کے ذریعے گفتگو کی، تو امام نے کہا تم نے بہت اچھا کیا، اس کے لیے بچ کے نکلنے کا راستہ نہیں چھوڑا۔ امام موسیٰ کاظم کا خط ہے اپنے بھائی کے نام، ہارون رشید خلیفہ ہے، امام فرمایا دیکھو خلیفہ کے سامنے کھڑے مت ہو، اپنی جان کی بازی ہار جاؤ گے، اطاعت کرو اس کی، کنفرنٹیشن کی پالیسی کو مت اپناؤ۔ دیکھیے یہ میں امامت کی تاریخ بتا رہا ہوں، آپ کے ملک کے اندر کیا ہونا چاہیے اس کی بات نہیں ہو رہی ہے۔ یہ میں آپ کے شعور کی توہین نہیں کر رہا کہ آپ کے اندر درک نہیں ہے، آپ پڑھے لکھے نہیں ہیں، آپ علم نہیں رکھتے، آپ شعور نہیں رکھتے، نہیں، اتنی زیادہ چیزیں آپ کے ذہن میں ڈال دی گئی ہیں، مختلف مجلسیں سنتے ہیں کہ خود آپ کے لیے، باوجود اس کے کہ آپ صاحبان شعور ہیں، ارباب اعضا ہیں، مولا کی مجلسیں سنتے ہیں، اور اس کے باوجود آپ کے ذہن میں یہ صلاحیت بہت کم رہ گئی ہے کہ آپ چیزوں کو الگ کر سکیں، کیونکہ آپ سے وہ چیز صلاحیت چھین لی گئی ہے، میں نہیں کہہ رہا آپ میں نہیں ہے، وہ صلاحیت آپ سے چھین لی گئی ہے۔ لہٰذا آج ہم کس نظریے کو لے کر چلتے ہیں؟ اس نظریے کو لے کر کہ جو ان امامزادوں کا تھا، کہ جو امام کے پیرالل چل رہے تھے، متوازی چل رہے تھے، اور امام کا نظریہ کیا ہے کہ خدا کے حکم کے مطابق ہدایت بشریت کی ذمہ داری کو انجام دو۔ یہاں تک یہ بات پوری ہو گئی، جس کی سمجھ میں جتنی آئی الحمدللہ، نہیں آئی تب بھی الحمدللہ، اگر سمجھ میں آ گئی اکثریت کی تو سلوات ایک اس طرح سے بھیجیے تاکہ مجھے ایک دفعہ اور سلوات بھیج دیجیے۔ اب دوسرا مسئلہ امام سجاد کی زندگی میں کیا ہے؟ دوسرا مسئلہ ہے کربلا کو اس کی حقیقت پر باقی رکھنا۔ آپ نے مولانا یہ کون سا بڑا مسئلہ ہے؟ کربلا ایک پولیٹیکل موومنٹ تھی، کربلا ایک تحریک تھی، کربلا ایک انسان کے غلط فیصلوں کا نتیجہ تھی، نعوذ باللہ۔ مورخ تو امام حسین کو کوئی بھی لکھ سکتا ہے، مورخ ہی آپ نے نہ زبان پکڑی ہے نہ قلم۔ کربلا نعوذ باللہ، خاکم بدہن بنو ہاشم کی ضد کا نتیجہ تھی۔ کربلا کیا تھی؟ خوب توجہ کیجیے گا اس بات پر، کیا کہنے سید سجاد کی اس حکمت کے کہ جو عالم غیب سے ان کو عطا ہوئی تھی۔ کربلا کا واقعہ تازہ تازہ ہے سید سجاد کی زندگی میں، چشم دید گواہ ہیں کربلا کے امام سجاد، لیکن کربلا کو کس سطح پر لا کر بیان فرما رہے ہیں؟ کان اذا رآ ماء بکا، کان اذا رآ نہرا بکا، کان اذا رآ طعاما بکا، جب کھانے کو دیکھتے گریہ فرماتے، پانی کو دیکھتے گریہ فرماتے، دریا کو دیکھتے گریہ فرماتے، قصائی کو دیکھا دمبے کو ذبح کر رہا ہے گریہ فرماتے، کہا میرے باپ کو پیاسا شہید کیا گیا، میرے باپ کو اس طرح سے شہید کیا گیا۔ کیا کربلا کی داستان صرف یہی ہے؟
کربلا کے واقعے کی گہرائی صرف یہی ہے، سوال ہے کہ امام اس ایک شخص کو پیاسا شہید کیا گیا، یا کربلا کی گہرائی یہ ہے کہ جس کو پیاسا شہید کیا گیا اس واقعے سے کہ جس کو پیاسا شہید کیا گیا اس کی عظمت کو تم درک نہیں کر سکتے، ان کے کردار کی غلاظت کو دیکھو کہ انہوں نے کس کو پیاسا شہید کیا، ان کے کردار کی غلاظت کو دیکھو کہ انہوں نے کس کے گھر کی خواتین کو قیدی بنایا۔ یہ ایک مزید آگے کے مرحلے کی بات، یہاں تک بات سمجھ میں آئی؟ اس سے بڑھ کر ایک بات کہ عوام الناس گہرائی کو درک نہیں کر سکتے، عوام الناس بنو امیہ کی حکومت کے خلاف کھڑے نہیں ہو سکتے۔ ادھر سے بنو امیہ اگر یہ سمجھ لیں کہ سید سجاد اپنے بابا کی شہادت کا حال ہر جگہ بیان کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ یہ واقعہ تھا، امامت ہمارا حق تھی، تمام کی تمام چیزیں بتائیں کہ جو اہل بیت کا حق ہیں اور معاشرے کے قائد ہم ہیں، کائنات کے امیر ہم ہیں، ہماری اطاعت تم تمام لوگوں پر فرض ہے، تو یہ بڑی مشکل ہو جائے گی۔ لہٰذا امام سجاد صرف اور صرف امام حسین کی پیاس، امام حسین پر ہونے والے ظلموں کو بیان کر رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس ظلم کو بیان کرنے کی اپنی ایک تاثیر ہے، جو انکار کرتا ہے وہ سید سجاد کی فکر کے خلاف جا رہا ہے۔ یہاں تک بات واضح ہو گئی؟ زیارت واقعہ عاشورہ تازہ تازہ، امام چشمدید گواہ ہیں، زیارت عاشورہ آنی چاہیے تھی امام سجاد کی زبان مبارک سے، مرثیہ پڑھنے والے آنے چاہیے تھے امام سجاد کے سامنے، امام حسین علیہ السلام کی تمام زیارتیں آنی چاہیے تھیں امام سجاد کی زبانی، لیکن امام سجاد کو حکم کیا ہے؟ امام سجاد کو حدیث وصیت میں حکم یہ ہے کہ سید سجاد نے جب چوتھی مہر کو توڑا، جو کہ رسول خدا سے وصیت آ رہی تھی ہوتی بھی، جب چوتھی مہر کو توڑا تو اس پر لکھا ہوا تھا انصمت واترق لما حجب العلم، سید سجاد سر جھکا لو، خاموش رہو کیونکہ علم پر پردہ پڑ چکا ہے۔ صمت اترق لما حجب العلم، تین جملے ہیں، 35 برس امام نے انہی تین جملوں کو سامنے لے کر چلے ہیں۔ آپ کو اور مجھے یہ تین جملے دیے جائیں ہم کچھ نہیں کر سکتے، تین منٹ کا ہم اس سے علم نہیں نکال سکتے۔ سید سجاد نے 35 برس کے اندر جو بیہیویئر تھا، جس طرح سے زندگی گزارنی تھی، وہ پورے کے پورے 35 برس امام سجاد نے ان تین جملوں کے ذریعے گزارے ہیں۔ یعنی امام کو حکم دیا جا رہا ہے، دیکھو تبلیغ دین مت کرنا، خاموش رہنا، سر کو جھکا لو کیونکہ علم پر پردہ ڈالا جا چکا ہے۔ اب اس حدیث کی تشریح کسی اور وقت صحیح، یہ تین جملے تھے۔ اس کا مطلب یہ کہ امام خاموش رہے، خاموش رہے تو آپ کو 50 سے زیادہ دعائیں دے کر گئے صحیفہ سجادیہ کی، خاموش رہے تو مناجات شعبانیہ دے کر گئے، خاموش رہے دعائے ابو حمزہ صومالی دے کر گئے، خاموش رہے مناجات شعبانیہ دے کر گئے، خاموش رہے دعائے مکارم الاخلاق دے کر گئے، خاموش رہے ایک زمینے کو، ایک گراؤنڈ کو، ایسی فصل کے بیج کو بویا امام سجاد نے کہ 35 برس جب امام کا علم منتقل ہوتا رہے کوفے اور بصرے تک جائے تو لوگ پریشان ہو جائیں کہ دعائے صحیفہ سجادیہ آخر ہے کس کی، آخر ہے کون جو بنو ہاشم کا وارث ہے۔ اب جب امام سجاد جائیں تو لوگ امام سجاد کے بعد امام باقر علیہ السلام کی طرف متوجہ ہوں، اور امام باقر حدیث وصیت کے مطابق پھر اپنے کردار کو آگے بڑھائیں۔ میں مثال دیتا ہوں، آپ کو سمجھاتا ہوں اس بات کو۔ امام سجاد کربلا کے واقعے کو عجیب انداز میں پیش کر رہے ہیں اور یہ سمجھا رہے ہیں کہ دیکھو امام حسین کی پیاس اور بکا اور گریہ موضوعیت رکھتا ہے۔ کیا مطلب موضوعیت رکھتا ہے؟ یعنی جب امام کے مصائب کا ذکر کرو تو آبجیکٹیولی بذات خود ضروری ہے کہ پیاس کا ذکر کرو، بذات خود ضروری ہے کہ مظلومیت مولا کا ذکر کرو اور گریہ کرو۔ جب قبر بنائی امام حسین علیہ السلام کی تو کیا لکھا؟ ھذا قبر حسین ابن علی الذی قتلہ عطشانہ، یہ اس حسین کی قبر ہے جو علی کا بیٹا تھا جس کو پیاسا لوگوں نے قتل کیا۔ حضرت حجت جب ظہور کریں گے تو جو پکار اور ندا دیں گے حضرت حجت بارہویں امام، وہاں فرمائیں گے ایوہ یا اہل العالم ان جدی الحسین قتلہ عطشانہ، اے دنیا والوں میرے جد حسین کو لوگوں نے پیاسا قتل کیا۔ لہٰذا پیاس ایک معمولی چیز نہیں ہے، حصہ رکھتی ہے، اپنی امپورٹنس اور اہمیت رکھتی ہے غم حسین ابن علی میں۔ اور اس کے بعد امام حسین پر بکا کے فلسفے کو سمجھایا،
कल दुनिया ये ना कहे कि देखिए आप अगर तकवा हासिल करना चाहते हैं तो गिरिया कीजिए, अगर आप पाक होना चाहते हैं तो गिरिया कीजिए, अगर आप फुला बनना चाहते हैं तो गिरिया कीजिए। बिल्कुल सही, गिरिया तकवा लाता है, पाकिजगी लाती है, लेकिन इससे जाकिर आलिम चाहे अमामा हो चाहे टोपी शेरवानी हो ये नतीजा ना निकाले। जब नमाज नहीं पढ़ रहे तो गिरिया का क्या फ़ायदा भाई, मत आओ फर्श अज़ा पर। इमाम सज्जाद कह रहे हैं आपसे ज़बान हाल से, अपनी ज़बान ज़मान से नहीं, इमाम सज्जाद की सीरत को देखकर कि ये बताओ सैयद सज्जाद में क्या कमी है, क्या मैंने नमाज को कज़ा की है अपनी, मैंने कभी गीबत की है किसी की, कोई गुनाह कमाया नऊज़ु बिल्लाह, मेरी किरदार में कमी है। क़यामत के मैदान में जब पुकारा जाएगा ज़ैनुल आबिदीन तो मैं हूँ, इबादत करने वालों की ज़ीनत, सजदा करने वालों का आका और सरदार मैं हूँ। जुस सफनात, घुटने पेशानी पर गट्टे पड़ गए थे जिस तरह ऊँट के पैरों पर इतने तवील सजदे करते थे इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम। मेरी मंजिलत यह है, फिर मैं क्यों गिरिया कर रहा हूँ अपने बाबा पर? इसका मतलब ये है कि इमाम हुसैन पर गिरिया सवाब और गुनाह से कहीं मावरा है। हुसैन इब्न अली पर गिरिया का माना यह है कि करबला का वाकया सुनकर तुम्हारे दिल की कैफियत क्या होती है ये बताओ। गुनाह सवाब तो बहुत बाद की बात है, ये कमज़ोर लोगों के लिए बताया इमाम ने कि देखो बदबख्तों बदनसीबों, अगर तुम्हारा दिल हमारे जद की याद में टस से मस नहीं होता तो सवाब की जानिब तो तवज्जो करो, और अगर कोई समझे कि नहीं गिरिया मामूली इबादत है तो इमाम ने सवाब भी बता दिया। वरना करबला के वाक़े की बुनियाद, किसी को भी सवाल आए ना लिख के दे दे मुंतजमीन को, मुझ तक पहुँच जाएगा, क्योंकि मैंने कहा ना इतनी अजीब व गरीब चीज़ें आपके दिमाग और दिल में आ चुकी हैं कि मैं उससे किस किस चीज़ को सही करूँ, क्या अपनी बात कर रहा हूँ मैं, आप इसको सुनिए। वरना अगर आप आलम गैब में जाकर देखें और आलम कुद्स में, आलम कुद्स में और वहाँ की जो रिवायतें उनको अगर आप उनकी ऐनक लगाकर वाकया करबला का मुतालिया करें तो आपकी समझ में आएगा कि सवाब का मसला बहुत बाद का है। असल में मसला यह है कि वाकया करबला देखकर सुनकर पढ़कर याद करके, असल में वाकया यह है, इससे भी आगे की बात है सरकार, जो ज़ाहिर इमाम हुसैन आ रहा है और आपके इल्म में है कि यह ज़ाहिर इमाम हुसैन है, आपकी आंखों से आंसू निकलने लगे, आलम कुद्स में वाकया ये होता है, ये सवाब और गुनाह की बात बहुत बाद की है। कहाँ हैं आप लोग? रिवायात के जाकर मुताला कीजिए, मुझे अभी रिवायत को पढ़ना नहीं है, रिवायात के साथ बात कर रहा हूँ ये मैं, और नहीं पढ़ना चाहता, बात कहीं से कहीं निकल जाएगी, मुझे इमाम सज्जाद पर गुफ्तगू ख़त्म करना है। लिहाजा खासियत और वाकईत और हकीकत वाकया करबला ये है कि ये वाकया हुआ, तुम किताब में पढ़ते हो, जाकिर से सुनते हो, नौहकान सो सलाम मरसिया, ज़ाहिर इमाम हुसैन ये सजदगाह खरीद कहाँ से? इमाम हुसैन के हरम के बराबर में दुकान थी, गिरिया आने लगा, मस्जिद नहीं पढ़ी गई अभी, नौहा पढ़ा नहीं गया, मरसिया नहीं पढ़ा गया, आपने देखा गिरिया क्यों आया? ये करबला की खासियत है, और जो जितना ज़्यादा ज़र्रा बराबर मुनासिबत की वजह से किसी चीज़ को देख कर उसकी आँखों में आंसू आ जाए तो वो ये समझे कि उसके दिल का रिश्ता जनाब सैयदा के दिल से जुड़ चुका है, रिसालत माँ आपके दिल से जुड़ चुका है। ये कामिल ज़ियारात के अंदर जो रिवायात है उसके ज़रिए मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ कर रहा हूँ ये मतलब अपने अल्फाज में। लिहाजा इस बात को समझिए कि करबला पर गिरिया, इमाम हुसैन पर गिरिया सवाब और गुनाह नहीं है। अगर सवाब हासिल कर गुनाह मिटाने की खातिर होता तो इमाम सज्जाद क्यों गिरिया कर रहे हैं? अच्छा, गिरिया करना अगर गुनाह मिटाना सवाब हासिल करने की खातिर होता तो गिरिया किया जाता है आंसुओं के ज़रिए। क्यों आपको ये जुमला मिलता है अपने आकाओं का और मौलाओं का, अपने औलिया न्याम का, उन हस्तियों का जिनके सदक़े में आपकी ज़िंदगियाँ हैं, बरकत आ रही है, कि जब आँख से आंसू ख़त्म हो जाएँ तो मैं खून के आंसू रोता हूँ? क्यों इमाम सज्जाद 2 साल तक, बाज़ रिवायत के मुताबिक 4 साल तक, 3 साल तक सैदानियों से कहते थे मस्तूरात से बनू हाशिम की कि आप आज़ादारी कीजिए, जब ख़वातीन घर की आज़ादारी करेंगी खाना कौन पकाएगा? कहा कि खाना हम आपके लिए पकाएंगे। सैयद सज्जाद को नवाफिल पढ़नी है, सुन्नत नमाज़ें पढ़नी है, कुरान की क़िराअत करनी है, रसूल की कब्र पहलू में है, बराबर में है घर में, ज़ियारत रसूल खुदा को जाना है, मामूली काम है रसूल की कब्र की ज़ियारत। इमाम हसन की कब्र जन्नतुल बकी में है, इमाम बाकर की कब्र माजरत जनाब फातिमा बिन असद की कब्र जन्नतुल बकी में है, इमाम हसन की कब्र जन्नतुल बकी में है, इमाम सज्जाद, इमाम बाकर, इमाम सादिक बाद में कब्रें आएंगी, इमाम सज्जाद के ज़माने में इमाम हसन मुश्तबा की कब्र जन्नतुल बकी में है। दसियों काम आपको करने, जो ये कह रहा है कि आप गिरिया कीजिए, आज़ादारी कीजिए,
खाना हम बनवाएंगे आपके लिए, तो कुछ तो वक्त लगता होगा इन इबादतों से हटाकर। यानी क्या मतलब, इतने अहम काम में मसरूफ हैं ये बीबियां कि इमाम वक्त इनके खाने का इंतज़ाम कर रहा है। अब जो ये कहता है कि नहीं, बनू उमैया से एहतजाज करना था, ये तमाम काम करने थे, तो सरकार देखिए उसके लिए ज़रूरी है कि वो साहब दलील लेकर आए रिवायात से, तारीख से, इमाम के किसी जुमले से। अगर उनके पास इमाम का कोई जुमला नहीं है, अगर तारीख का कोई जुमला नहीं है, अगर कोई हदीस नहीं है, तो फिर इसके बाद वो बात ना करें। जनाब ज़ैनब के गिरिए के बारे में मौर्रखीन लिखते हैं कि क्यों भेजा गया उनको मिस्र या क्यों भेजा गया उनको शाम, क्योंकि जनाब ज़ैनब को इमाम सज्जाद भेजते थे कि वो उकसाएं लोगों को बनू उमैया की हुकूमत के ख़िलाफ़। अगर किसी इमाम का ये जुमला है तो आप मंसूब कीजिए बीबी ज़ैनब से। अगर किसी मुहद्दिस ने लिखा है कि हमने इमाम से सुना, तो आप उस वक्त ये लिखिए, वरना ये बनू हाशिम की शान नहीं है कि अपने घर की ख़वातीन को इस तरह से बात करें। वाकई सिर्फ़ और सिर्फ एक जगह मिलता है, वो जनाब अमीर की ज़िंदगी में, वो भी ख़ास हुक्म था। वरना आप बनू हाशिम के शहज़ादों को, इमामत के शहज़ादों को, जो साहिबान इमामत हैं, उनको आप इस मरहले पर ला कर मत रखिए। हुक्म आ चुका है, अनुस्मत व अतरक व लम्मा हुजबल इल्म, सर झुका लो, खामोश रहो, इन पर पर्दा डाला जा चुका है, खामोश रहना। तो लिहाजा इमाम सज्जाद का एक बहुत बड़ा काम क्या है, करबला को इन्हराफ से दूर रखना। क्या मतलब करबला को इन्हराफ से दूर रखना, मैं आपको मिसाल देता हूँ। मिसाल कैसे दूँ, कुछ बच्चे हमारे केमिस्ट्री पढ़े हुए होंगे यकीनन। अब जो मुझे याद है तो दो चार चीज़ें, नमक में दो एलिमेंट होते हैं, सोडियम और क्लोरीन। आपके मालूम है सोडियम और क्लोरीन होता है, तो मैं कहूँगा ये ले लीजिए, ये NaOH है, ये इसके अंदर सोडियम तो है। आपके मालूम इसमें सोडियम है, लेकिन इसके साथ दूसरे कुछ एलिमेंट भी, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन भी है। हम नमक की बात करें जिसमें दूसरा एलिमेंट क्लोरीन होता है। अच्छा ये लीजिए, इसमें सोडियम है, इसके साथ फलां चीज़ है। अच्छा ये ले लीजिए, इसमें फलां चीज़ है। अच्छा ये Cl ले लीजिए, माना नहीं HCl है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। हम जो बात करें नमक की, उसमें एक होता है सोडियम, दूसरी होती है क्लोरीन, वो मिलकर नमक बनता है। अगर बच्चे समझ गए, अब मुझे जो नाकिस मालूम है, अब जो मेरी तरह हैं बेचारे, जिस हद तक मुझे मालूम है मैं उनके लिए गुफ्तगू कर रहा हूँ कि आप मुझसे पूछें या मैं आपसे पूछूँ, शहद किसे कहते हैं? ये बड़ा अहम सवाल है। क्यों? खांसी, नज़ला, बुखार, मुख्तलिफ बीमारियों में शहद काम आता है। कुरान में शहद की फजीलतें मैंने देखिए, एक मीठा मादा होता है, वो आप फट से शक्कर ले आए, आपने कहा मौलाना ये है शहद? मैंने कहा नहीं। आपने तो कहा था मीठा से, भाई असल में वो सयाल होता है, लिक्विड होता है, माया होता है, बहता है पानी की तरह। आप जाकर शीरा लेकर आ गए, आपने कहा मौलाना मीठा भी है सयाल भी है, तो बह भी रहा है, तो ये शहद है? मैंने कहा देखिए नहीं, ये शहद नहीं है, वो मीठा तो होता है, ये भी मीठा है सही, और अब मैं परेशान हूँ और बह भी रहा है, नहीं ये शहद नहीं है। फिर शहद क्या होता है? देखिए शहद वो होता है कि जो छत्ते में लगता है। आपने कहा अच्छा, आप शहद के छत्ते से मोम निकाल के ले आए। मैंने कहा मौलाना, आपने कहा मौलाना ये देखें ये ले आए, हम पहले मिठास वाला भी लाए थे, बहता हुआ भी लाए थे, आपको एतराज़ हुआ, अब आपने छत्ता बताया। तो मैंने कहा देखिए नहीं, छत्ते में से निकलेगा, बह रहा होगा, मिठास होगी, वो है शहद, तब जाकर लाए। इसका मतलब है कि कोई ऐसी चीज़ जो बड़ी अहम हो, उसकी सिफात बताते वक्त आप कोई ऐसी सिफत बताएं जो किसी दूसरी मुतज़ाद, नुकसानदेह, हैज़र्डियस चीज़ में हो, हार्मफुल चीज़ में हो, तो लेने के देने पड़ जाएंगे। तवज्जो फरमाइए, आपने और फरमाया आप, अब इमाम सज्जाद को करबला की हकीकत को बरकरार रखना है। करबला क्या यजीद की जालिम हुकूमत के खिलाफ जहाद था? दोबारा, करबला क्या यजीद की जालिम हुकूमत के खिलाफ जहाद था? बड़े वाज़े अंदाज में कह रहा हूँ रुक कर, कि जिनके कान जिस नियत से खुले हैं वो सुन लें। नहीं, बहुत सो धचका लगेगा। अगर करबला सैयदुश्शहदा का जहाद था यजीद की जालिम हुकूमत के खिलाफ, बउनवान जालिम, देखिए कोई वकील बैठा हो ना जज, अगर यहाँ पर उसकी समझ में आ रही होंगी बातें, मैं आपकी तौहीन नहीं करना चाह रहा, लेकिन अल्फाज से खेलना ये उसका काम है कि जो
इल्म उसूल फिक पढ़ा हुआ, ज्यूरिसप्रूडेंस पढ़ा हुआ या प्रिंसिपल ऑफ लॉ पढ़ा हुआ, वो जानता है कि साहब इस वाव को या कर देने में 2 करोड़ रुपए लग जाते हैं, एंड को अंग्रेजी का और करने में अंग्रेजी का ओ आर और 2-4 करोड़ रुपए का खर्चा हो जाता है। तो मैं क्या कह रहा हूँ, यजीद की जालिम हुकूमत के खिलाफ जहाद करना, इमाम हुसैन ने यजीद के खिलाफ जहाद किया बउनवान है इसके कि क्योंकि तुम जुल्म कर रहे हो और हम जुल्म के खिलाफ हैं लिहाजा हम तुमसे जिहाद कर रहे हैं। इमाम हुसैन जुल्म के खिलाफ हैं, इमाम हुसैन का काम है जुल्म के खिलाफ जहाद करना। यजीद की हुकूमत के खिलाफ इमाम ने क्यों जहाद किया, क्योंकि जालिम था, क्योंकि जुल्म कर रहा था। तो 10 साल इमाम हुसैन पिछले दौर हुकूमत में खामोश क्यों बैठे, उसकी वजह है अपनी कि इमाम हसन ने मुआहदा किया था। अगर जालिम हुकूमत जैसे ही आए और उसके खिलाफ तलवार लेकर खड़ा हो जाया जाए, जैसे के बनू हाशिम के इमामजादे कर रहे थे, तो मैंने बताया 5 वाक़े हुए थे यजीद की हुकूमत के बाद और उससे उस दौरान जो इमाम सज्जाद की जिंदगी में थे। क्यों इमाम सज्जाद ने किसी मौके पर ना मुख्तार के साथ गए लड़ने, ना क़याम तवाबीन में शामिल हुए, ना तहरीक अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर में शामिल हुए, ना वाक़े हर्रा में शामिल हुए, ना मदीने पर जब यजीद की फ़ौजों ने हमला किया शामिल हुए, बल्कि तारीख लिखती है कि इमाम अपने अहलोयाल का हाथ थाम कर मदीने से बाहर चले गए थे। तो सरकार खूब तवज्जो कीजिएगा, इमाम की ज़िंदगी 35 बरस की अहम तरीन काम यह है कि वाक़े करबला को किसी भी ऐसे वाक़े से जुदा कर दें, दोबारा वाक़े करबला को किसी भी ऐसे वाक़े से जुदा कर दें जिसमें रत्ती बराबर ये शायबा आए कि ये वाकया फलां वाकये से मिल रहा था, ये वाकया था। अल्लाहुम्म सल्लि अला मुहम्मद। और फिर उसके बाद आपको ये दलील लाएं, अल्लाह तरुन अन्नल बातिल ला युतनाहा अन्हो ला युन्हा अन्हो वो अन्नल हक ला युअमलु बिह, क्या इमाम हुसैन ने फरमाया जो तारीख में मिलता है कि तुम लोग नहीं देख रहे कि बातिल को छोड़ा नहीं जा रहा, लोग बातिल पर पाबंद हैं, कारबंद हैं और हक पर अमल नहीं किया जा रहा, क्या तुमने ये नहीं देखा? जो किसी इमाम जायर को, माशरे के किसी रहनुमा को देखे, इमाम जायर को देखे कि वो जुल्म कर रहा है और लोगों को खुदा के दीन से हटा रहा है, तो हर उस शख्स पर लाजिम है कि वो खड़ा हो जाए, जो नहीं खड़ा होगा तो खुदा का हक है कि उसको उसी के साथ महशूर करेगा। अगर ऐसा है तो 5 वाक़यात में इमाम सज्जाद कहाँ पर है, मुझे नहीं पता बात पहुँची कि नहीं पहुँची। 5 वाक़े जो इमाम सज्जाद ने क़याम क्यों नहीं किया, दलील ये लाई जाती है क्योंकि शहादत के लिए तैयार जो लोग होंगे इमाम उनके साथ चलेंगे। सरकार वाक़े तवाबीन क़याम मुख्तार ये लोग जी जान से लड़े थे, ये जान छोड़ के लड़े थे, ये शहादत पर तैयार होकर लड़े थे। और अगर इमाम सज्जाद पहुंच जाते मुख्तार के साथ लड़ने के लिए, मैं ये नहीं कह रहा मुख्तार गलत थे, हमारी बहस इस वक्त ये नहीं है, मुख्तार का काम अलग है, इमाम सज्जाद का काम अलग है। मुख्तार फ़र्ज़ कीजिए आयात और रिवायत की रोशनी में अपने इश्तिहाद के मुताबिक चल रहे हैं, इमाम की इजाज़त थी फ़बेहा नहीं थी, तो फिर इमाम जाने वो जाने, ये एक अलग गुफ्तगू है कि मुख्तार की तारीफ़ें मौजूद हैं हमारी रिवायत में, जनाब मुख्तार की मजम्मत की गई है बाज़ रिवायत में, उलमा ने बयान फरमाया कि रिवायतों को तोलो सबको मिलाकर तो तारीफ़ निकलती है, अच्छाई निकलती है। इमाम बाकर अलैहिस्सलाम ने जनाब मुख्तार की तारीफ़ की है। ये अलग बड़ी तवील और अरीज़ बहस है, बड़ी गिरोदार वाली बहस है, इस ये अभी इस वक्त हमारा मोरद नज़र नहीं है। तो इमाम अगर चले जाते तो 10,000 की जगह 50-60,000 मोमिन मुसलमान और आ जाते कि हुसैन इब्न अली का बेटा आ चुका है। अगर ये तहरीक होती, अगर मूवमेंट होती कि जैसा उर्दू लिखने वाले आशूरा के बारे में जो किताबें लिख रहे हैं वो तहरीक आशूरा का लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहे हैं, और जिस तरह से अरबी लिखने वाले और अंग्रेज़ी में करबला के वाक़े पर गुफ्तगू करने वाले मूवमेंट ऑफ करबला कहकर करबला के वाक़े को बयान कर रहे हैं, अगर करबला मूवमेंट का नाम होता तो मैं आपसे सवाल करता हूँ, जाकर पढ़िए मुतालिया कीजिए कि फ़र्जंद बिला फसल इमाम हुसैन यानी इमाम ज़ैनुल आबदीन ने अपने वालिद की इस लेगेसी, इस मीरास को आगे बढ़ाने के लिए क्या काम किया। बेटा तो इस मकाम पर नज़र आता है, वो लोग जो कहते हैं इमाम सज्जाद वाली आज़ादारी कीजिए,
امام سجاد والی عزاداری کیجئے اور حملہ کرتے ہیں زنجیر اور کما پر. آپ کو کما لگانی ہے اپنے مجتہد سے پوچھئے, آپ کو زنجیر مارنی ہے مجتہد سے پوچھئے. جو مجتہد جو فقی فتویٰ دے رہا ہے کہ حرام ہے, آپ اس کے مقلد ہیں, آپ کے پاس حجت نہیں ہے. مگر یہ کہ موضوع میں جا کر آپ اعتراض کریں, اشکال ہو کہ تشخیص موضوع فقی نے غلط دی ہے, تو وہ ایک الگ بحث ہے, آپ تب بھی لگا سکتے ہیں. لیکن اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں صاحب وہ ایک الگ فقی بحث ہے, تو ہر آدمی اپنے مرجے کی طرف دیکھے. ممبر مجلس فقی فتووں کے ڈیفینڈ کرنے کا نام نہیں ہے, اس طرح سے کہ آپ تاریخ سے دلیل لائیں. فقی فتویٰ ڈیفینڈ کیا جاتا ہے روایات کی روشنی میں. جس مرجے جس مجتہد جس فقی کے پاس جو روایات حدیث آئی ہیں حکم اولی حکم ثانوی, اس کے مطابق جو فتویٰ دے وہ اس کا کام ہے, ہماری اس وقت بحث نہیں ہے. لہٰذا وہ صاحبان جو کہتے ہیں امام سجاد نے کب زنجیر ماری کب کما ماری, تو امام سجاد نے کربلا کے بارے میں یہ سب باتیں بتائیں کب, جو آپ بتا رہے ہیں ممبر سے. جو نوجوان ہمارا پوچھ رہا ہے کربلا یہ تھی کربلا وہ تھی کربلا ایسے تھی کربلا ویسے تھی, تعارف نامہ پہلا انٹروڈکشن کربلا کا, پہلا انٹروڈکشن کربلا کا خطبہ جناب زینب کا قتل گاہ میں 11 محرم کی ظہر کے وقت, دوسرا انٹروڈکشن کربلا کا زیارت عاشورہ امام باقر علیہ السلام کے زمانے میں, تیسرا انٹروڈکشن کربلا کا وہ زیارات جو پانچویں اور چھٹے امام نے امام حسین کے بارے میں بیان فرمائی. ان زیارات کو خدا کے لیے ہاتھ جوڑ کے التجا کر رہا ہوں آپ سے کہ بڑے غور سے پڑھیے تاکہ ممبر سے آپ کے دماغ میں جس کے جی میں جو چاہے انڈیل کر نہ جائے. اپنے دماغ میں پہلے سے بھر لیجئے معارف اور تعلیمات اہل بیت کو کہ اس میں کسی اور کی جگہ باقی نہ رہے. ایک درود بھیجے محمد آل محمد. لہذا امام سجاد نے کیا کیا, کربلا کے واقعے کو دنیا کے ہر واقعے سے الگ کرنے کی کوشش کی, پیاس کو اجاگر کیا, مجلس کو ذکر مصائب اہل بیت کو امام حسین کو اجاگر کیا, تمام کی تمام ان چیزوں کو اجاگر کیا کہ جو امام حسین کے سلسلے میں لوگ خطا کی جانب جا سکتے تھے. اس کے بعد امام باقر کی زندگی دیکھ لیجئے, امام صادق علیہ السلام کی, تمام ائمہ کی زندگی دیکھ لیجئے, انہی خطوط پر کام کیا. دوسرا مسئلہ امام کی زندگی میں کیا ہے, تیسرا مسئلہ وہ یہ ہے کہ مدینہ میں فسق و فجور کی انتہا ہے, ناچ گانا ڈھول تاشا سارنگی بانسری جو بھی آپ کہیے وہ عام ہو چکا ہے. گانے والی ایک خاتون جب مر گئی مدینہ میں تو ایک خاتون رو رہی تھی. یہ علامہ ہلی نے نہیں کہا ہے, یہ شیخ مفید نہیں کہہ رہا ہے, یہ مورخ لکھ رہا ہے تاریخ میں. کسی نے پوچھا کیوں رو رہی ہے تم, کہا کہ وہ گانے والی اتنی اچھی تھی چلی گئی, اب کون گانا گائے گا یہاں پر. اس نے کہا نہیں فلانی گانا گانے والی ہے. اس نے خدا کا شکر کہ حرمین میں ایک جگہ تو ایسی بڑی گانے والی ہے. حرمین کا مطلب کیا, مکے مدینہ میں خدا کا شکر کہ ایک تو گانے والی ہے. حال یہ ہو چکا ہے, آج آپ کے سامنے کوئی کہے تو آپ ناراض ہو جائیں گے, کہیں گے بھائی ٹھیک ہے ہم بڑے گناہگار صحیح, لیکن آپ حرم سے جوڑ رہے ہیں گانے والی اور گانے والے کو. تو یہ حالت تھی. اور جو تاریخ میں واقعات لکھے ہیں آپ, میں بتاؤں تو بھارت مسجد کی فضا سے وہ متصادم ہے, اس لیے میں نہیں بتاؤں گا. لہذا یہ حال ہے, یہ حشر ہے. ایک گانے والی جب عمرے پہ گئی ہے تو اتنا جم غفیر اس کے ساتھ چلا ہے مدینے سے کہ فلاں سنگر جا رہی ہے, اور امام حسین جب اس مکے سے نکلے ہیں تو 150-150 لوگوں کے ساتھ نکلے ہیں. لہذا وہ دن دور نہیں کہ جب آپ کے ملک کی بھی سیلیبریٹیز جائیں اور حج میں قافلہ ان کے ساتھ وہ فلانی صاحبہ جا رہی ہیں یا فلانے صاحب جا رہے ہیں, کیونکہ دین کے پیمانوں پر کسی کو نہیں چلنا. لوگ اپنے تصورات اور اپنے عقائد اور اپنے افکار و خیالات کے مطابق چلتے ہیں. اس بات کو یہیں چھوڑیے, آگے بڑھ جائیں. تو مدینہ کے اندر اب کیا کیا جائے, گانا بجانا ہے. گانے بجانے میں پہلی چیز کیا ہے, اچھا کلام بھائی, غالب کی غزل اور دوسرے شعرا کی غزل کوئی گائے, بہترین اشعار ہوں, گانے والا مشہور ہو, آواز اچھی ہو, اور تیسری چیز آلات موسیقی. یہ تینوں چیزیں مل جائیں تو واہ واہ صاحب سبحان اللہ کیا کہنے, نام ہو جاتا ہے اس کا گلوکاروں میں. آلات موسیقی اچھے بجانے والے ہوں, اشعار اچھے ہوں, اور آواز اچھی ہو, یہ تینوں چیزیں ہیں مدینہ میں عام ہیں. اب امام مقابلہ کریں تو کیسے, امام کہیں دیکھیں مولانا ہم نے اپنے قصیدوں میں تھوڑا طبلہ سارنگی ڈال دی تو ہمارے آڈینس کا جو سرکمفرنس ہے نا بڑھ جائے گا. امام 2-4 سیکنڈ کی بانسری, تو بدبختی یہ ہو گئی ہے
कि किसी आलिम की भी नसीहत की कोई वीडियो आती है, कभी बच्चे पूछते हैं पीछे बांसुरी बज रही है, ढोलक बज रहा है, मर्ज तकलीद की कोई आप पैगाम दे रहे हैं तो उसके पीछे भी हल्का हल्का से म्यूज़िक बज रहा है, बच्चे पूछते हैं मौलाना ये क्या है। मैंने कहा भाई जिसकी तकलीद करता हूँ यहाँ भैया उसकी जाकर तुम फतवा पूछो, हमसे नहीं पूछो, क्योंकि जहाँ से आई है तुम कहोगे फला मौलाना तो कह रहे थे आप गलत कर रहे हैं। तो बेचारे का जितना इल्म और जितनी सोच है वो उसके हिसाब से करेगा, तो तुम अपने मर्जी से पूछोगे ये धुन और ये तर्ज सही है कि नहीं है। अगर कसीदों में जितना कसूरवार इसमें वो कसीदा खान है कि जो हराम मौसीकी को, अब ये फिकही इस्तिला नहीं है लेकिन मुझे इस्तेमाल करने दीजिए, कि जो हराम मौसीकी को अपने कसीदों में डाल रहा है उतना कसूरवार वो मजमा भी है, उस शहर वाले भी हैं कि जो उसको दावत भी दे रहे हैं और उसके कसीदों की सीडी भी खरीद हैं, पागल बने हुए दीवाने बने हुए, क्या बूढ़ा क्या नौजवान क्या बच्चा, क्या सरकार ये कम अज़ कम इसमें से ये डिलीट कर दीजिए हम नहीं लेंगे, कहीं तो दिखाइए कि आप सैयद सज्जाद की तालीमात पर चल रहे हैं। हर ढोलक की थाप पे नाचने वाले को आखिर नहीं कहा जाता, शे अली तो बहुत दूर की बात है। लिहाजा आप ये बात समझिए, तो इमाम किसी मुगन्नी को, किसी सितार गिटार वाले को बुलाएं, कहें ज़रा सी हल्की सी धुन लगा दो ताकि जो दरबार बनू मैया में जा रहे हैं ना ये हमारे पास आ जाए। अगर इमाम के पास ये जस्टिफिकेशन नहीं है आप अपने मर्जी के फतवे पे चलिए खूब अच्छी तरह से, और मौसीकी के बारे में मसला ही अगर शक है तो सुन सकते हैं, लेकिन अगर आपको कसीदे में डालने पे शक है तो खुदा के लिए इस चीज़ से दूर रखिए कसीदों को। आप देखिए किसकी बारगाह में जा रहे हैं, किसके पास जा रहे हैं। कभी कभी ऐसा होता है कि शक के मरहले पर इंसान को शक को देखना होता है और मशकूक चीज़ को छोड़ देता है। कभी फिक्र ने वाजे बताया हुआ है कि शक की परवाह ना करो गुजर जाओ, बाज़ दफ़ा मरहला ये होता है। तो देखिए आप कि हम अगली नस्ल को क्या दे रहे हैं, आज हमने ये डाला कसीदों में अपने मरसियों में, सो सलाम में अगर डाल दिया अगली नस्ल कहाँ पहुँचेगी। इसको रोकें यहीं पर, इमाम ने ये काम नहीं किया। अब इमाम क्या करें, कलाम अच्छा कहाँ से लाएँ, मौसीकी दान मौसीकार म्यूज़िकल म्यूज़िक कंपोज़र कहाँ से लाएँ, तरन्नुम कहाँ से लाएँ। ये वो मरहला है कि जहाँ इमाम रज़ा की हदीस के मुताबिक बहैसुन नज्म मिन अयदिल मुतनाविलीन, इमाम की ज़ात की कोई भी खसूसियत तुम दे दो, आठवें इमाम फरमाते हैं उसूल काफ़ी किताबुल हुज्जत में, गौर से सुनिएगा, इमाम फरमाते हैं कि तमाम हुकमा साहिबान अक़ल दुनिया के पढ़े लिखे तरीन लोग अजीम तरीन शुअरा बुलागा उदबा खुतबा जमा हो जाएँ इमाम मासूम की सिफात में से एक सिफत की हकीकत को मिल जाए बयान नहीं कर सकते। और फरमाया वल इमाम बहैसुन नज्म फी अयदिल मुतनाविलीन, इमाम की मिसाल उस सितारे जैसी है कि जिस पर ज़मीन पर खड़े होने वाला शख्स सितारे को पकड़ना चाहे नहीं पकड़ सकेगा। लिहाजा इमाम की हर खसूसियत ऐसी है। अब यहाँ से मुझे जवाब दीजिए आप मेरे सवाल का, अगर इमाम यहाँ बैठे बैठे फ़र्ज़ कीजिए मसलन महफिल मुर्सा में खड़े होकर कहें कि इस वक्त हम देख रहे हैं कि ब्राज़ील के कोने में ये वाक़िया हो रहा है, तो आपको एतराज़ करने का हक़ नहीं है क्योंकि इमाम की किसी भी सिफत को आप नहीं समझ सकते। जब ये था तो अब इमाम आवाज़ कहाँ से लाएँ, इसे कहते हैं लहजे दाऊदी। इमाम ने अपनी आवाज़ के तरन्नुम को खोला। किसी ने सवाल किया यबन रसूलुल्लाह, इमाम अब मैं अपने अल्फाज में बता रहा हूँ मखलूत करके रिवायत के साथ, इमाम सज्जाद की आवाज़ ज़्यादा अच्छी थी या अमीर मोमिनीन की या रसूलुल्लाह की। तो इमाम सज्जाद के बारे में मिलता मशहूर कुन आवाज़ थी, लोग मदीने में ठिटक जाते थे, अमीर मोमिनीन के लिए नहीं मिलता, तो क्यों नहीं मिलता। कहा मेरे अल्फाज में, इमाम के तमाम की तमाम ताकतें उसके अपने इख्तियार में हैं, जो इमाम जिस वक्त चाहता है अपनी उस ताकत के जौहर को खोलता है। यानी अगर इमाम सज्जाद भी जाते तो दरवाज़ा खैबर को उसी तरह से उखेड़ते। लिहाजा आप ये समझ लिया आपने, लिहाजा इमाम क्या करें। और अनीस ने क्या खूब कहा जनाब अली अकबर की अजान के मुताबिक के मुतालिक के ये हुस्न सौत और ये कराअत ये शद्दुमद, अकबर अजान दे रहे हैं जब, तो अनीस ने कहा ये हुस्न सौत और ये कराअत ये शद्दुमद, शद्दुमद यानी क्या मद को खींचा है और क्या तजदीद को अदा किया है। इल्लल्लाह में तजदीद है, क्या अली अकबर ने तजदीद को अदा किया है, तजदीद में है झटका, मद में है खिंचाव। एक आवाज़ एक अजान में मद को भी खूबसूरती से अदा करे, झटका यानी तजदीद को भी खूबसूरती से अदा करे। तवज्जो फरमा रहे हैं, ये हुस्न सौत आवाज़ की खूबसूरती को भी अली अकबर ने बरकरार रखा। ये हुस्न सौत और ये कराअत ये शद्दुमद, ये अली अकबर में आया कहाँ से,
अनीस जवाब देते हैं हक्का के अफसहुल फुसहा है इन्हीं का जद। कहां से आया? रसूलुल्लाह से आया, जनाब अमीरुल मोमिनीन से आया, हक्का के अफसहुल फुसहा है इन्हीं का जद। अब लहजा कैसा है? लहजा है गोया हजरत दाऊद बाखरत। लहजा देखोगे तो दाऊद जैसा है। या रब रखिस सदा को जमाने में ताबद। अनीस दुआ मांग कर नहीं गए, अनीस ये जनाब जैनब की जबान से वहां पर मिस्रा बयान फरमाया। लिहाजा किसका लहजा है? रसूलुल्लाह का लहजा है। तो अब जनाब इमाम सज्जाद आवाज की खूबसूरती को कहां से लाएं? रसूल खुदा के लहजे से। जौहरा सौत इमाम इमाम के अख्तियार में, इमाम जितना चाहे अपनी आवाज को खुशनुमा कर सकता है। इमाम की आवाज की खूबसूरती एक जगह पर जाकर रुक नहीं सकती, जहां पे भी रुकेगी उससे आगे इमाम की आवाज में खूबसूरती है जो इमाम ने जाहिर नहीं की है। ये अगर आप समझ गए तो मैं आगे बढ़ूं। तरन्नुम कहां से लाएं? लहजा है गोया हजरत दाऊद बाखिरत, रसूलुल्लाह का लहजा है। वो दाऊद थे, इनका जद रसूलुल्लाह है। तरन्नुम भी है इमाम के पास और आवाज भी है, लिहाजा आलात मौसीकी की कमी को पूरा किया गया। मैं ये नहीं कह रहा कि इमाम ने किस नियत से किया, मैं अपनी तहलील बता रहा हूं जो मेरी समझ में आया कि अगर वहां आलात की आलात मौसीकी की भरमार है तो यहां बनु हाशिम के विरसे की तजल्ली है कि जो मुतरन्निम आवाज है, खूबसूरत आवाज है, मौसीकियत सौत है। अब वहां पर अरब के बड़े बड़े शुअरा का कलाम है, गजलें हैं, लैला मजनू की दास्तान है, इमराउल कैस की कहानियां हैं, जुहैर और जमील की बातें हैं। वहां पे क्या करें? जमील और बुथैना के वाकयात हैं। इमाम सज्जाद क्या करें? क्या इन लच्चर बातों को अपने पास लाएं? कैसे बात करें कि हमारी तरफ आओ? तबलीग कैसे करें? लोगों को तालीमात अहले मोहम्मद से आगाह कैसे करें? अब इमाम ने उस कलाम को चुना। देखिए एक थोड़ी सी इस्लाह में अपनी भी कर लूँ और आपके लिए भी हो जाए कि मैं ये नहीं कहना चाह रहा कि इमाम ने किस नीयत से क्या काम किया। मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि इमाम ने जो काम किया उसने इन चीज़ों को काउंटर किया। नीयत इमाम की क्या थी इमाम जाने, फिर इसको आप अपने जहनों में समो लीजिए अच्छी तरह से। इमाम की नीयत क्या थी इमाम जाने। मैं बता रहा हूँ कि ये वाकई इन चीज़ों का फ़ायदा ये हुआ। कलाम का क्या किया जाए? इमाम किस शायर की गज़ल को नाऊज़ु बिल्लाह लाएँ, किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। फातिमा जहरा की औलाद किसी की मोहताज नहीं है। अब इमाम ने क्या किया? सैफा सज्जादिया की दुआएं। कलाम ऐसा होगा, अगर तुम वहां जा रहे हो जमील और बुसैना और इमराउल कैस और जुहैर के वाकयात सुनने के लिए, कलाम अच्छा लगता है तो यहां पर आओ, यहां कलाम उससे अच्छा है। लेकिन रेगिस्तान के मुआशिकों की गुफ्तगू नहीं है, बल्कि यहां पर तौहीद की गुफ्तगू है, रिसालत की गुफ्तगू है, कब्र और कयामत की गुफ्तगू है। ये गुफ्तगू हुआ करती है खुश्क और बेजान। कब्र के बारे में गुफ्तगू, कयामत के बारे में गुफ्तगू, हिसाब किताब होगा इसके बारे में गुफ्तगू, ये गुफ्तगू खुश्क होती है। लेकिन क्या कहने साहब सैयदा की औलाद के, कि जो इस खुश गुफ्तगू को इतना जाजिब नजर बनाए कि गली में जाते हुए लोग ठिटक कर सुनने लगे। ये जहाद है इमाम सज्जाद का। जाकर देखिए आप अहम तरीन मसला क्या है। सहीफ़े सज्जादिया की किसी दुआ में इमाम हुसैन का जिक्र ही नहीं है जिक्र। अच्छा, ये जो मैं कह रहा हूँ नहीं है, ये मेरी छान फटक के मुताबिक है। अगर कल कोई मेरा सुनने वाला लिया, मौलाना ये देखिए ये हदीस है रिवायत पांचवें छठे इमाम की, जिसमें छठे इमाम ने फरमाया कि हमारे दादा ज़ैनुल आबदीन ने इस दुआ में यहाँ पर जिक्र किया है हमारे आका हुसैन का, तो मुझे मानना पड़ेगा। जो अभी तक मैंने देखा मुझे नहीं मिल सका। लिहाजा यहाँ से एक और बात समझिए कि अगर सियासी मूवमेंट इमाम को चलानी होती और करबला नाम होता किसी तहरीक का, तो बेटे का हक था कि किसी ना किसी तरह से कहीं ना कहीं बात को आगे बढ़ाता कि लोग मुसलसल यजीद की हुकूमत के मुखालिफ रहें। इमाम लोगों को यजीद की हुकूमत के मुखालिफ नहीं कर रहे, बल्कि इमाम लोगों को मजलूमियत हुसैन इब्न अली की तरफ तवज्जो दिला रहे हैं। यहीं से एक और मसला समझ में आता है, वो ये कि पढ़े लिखे लोग साहिबान शऊर इस बात की तरफ तवज्जो करें कि करबला नाम है बनु हाशिम की शुजात की तजल्ली का, या करबला नाम है सब्र और जुल्म की तजल्ली का। क्या मतलब? यानी करबला में इमाम हुसैन अपनी शुजात दिखाने गए थे, या करबला में मकाम सब्र पर रहते हुए मजलूमियत की तस्वीर पेश करने गए थे।
आप कहेंगे मौलाना ज्ञानी, इसका मतलब है कि इमाम हुसैन ने बुजदिली दिखाई, अलाज़ुबिल्ला। इमाम कुछ भी हो जाए बुजदिल नहीं हो सकता, कोई भी कभी सिफत इमाम में नहीं हो सकती। मेरा सवाल ये है कि करबला में इमाम हुसैन ने अपनी बहादुरी की तजल्ली दिखाई है या मजलूमियत और सब्र की तजल्ली दिखाई है? रिवायात की रोशनी में मजलूमियत और सब्र की तजल्ली दिखाई है, न कि शुजात की। लिहाजा इमाम हुसैन के बारे में ये कहना रईसुल अहरार आज़ाद लोगों के इमाम हैं, तो क्या इमाम बाकर मुकय्यद फासिक फाजिर गलीज लोगों के इमाम हैं? लिहाजा ये कहना कि रईसुल अहरार आज़ादी का दर्स हुसैन इब्ने अली ने दिया, तो क्या छठे इमाम और सैयद सज्जाद ने, जिन्होंने बनू उमय्या के खिलाफ एक लफ्ज़ ना कहा, इमाम मूसा काज़िम जिन्होंने हारून रशीद की इताअत में ज़िंदगी गुजर बसर की, किस मानों में इताअत में, यानी उसके खिलाफ किसी पॉलिटिकल मूवमेंट का आगाज़ नहीं किया? ये जो मैं बातें पेश कर रहा हूँ ना, अब ये चीज़ें मेरा कंक्लूजन नहीं है, ये एविडेंस तारीख में मौजूद है। इसके अलावा कुछ हो तो तैयार हूँ मैं, ला कर दिखाइएगा मुझे। तो चीज़ों को अच्छी तरह से समझिए, इमाम की सीरत को तब्दील करके कोई आपके सामने पेश करे और आपके जहन को कैप्चर करके आपको किसी गलत रास्ते की तरफ लेकर जाए, तो उसकी बात को बड़ी तवज्जो के साथ सुनिए। भाई शब हिजरत अमीर मोमिनीन ने किस चीज़ की तजल्ली दिखाई? तजल्ली यानी जलवा, किसका जलवा दिखाया अपनी ज़ात से? शब हिजरत बिस्तर रसूल पर सोकर। मेरा सवाल आपसे है, बहादुरी या सखावत? बहादुरी की सखावत बइबारत दीगर हो सकता है, लेकिन बकौल हम मौलाना हजरात के अक्सर मऊनतन मऊना लाजिम होगा, वो एक अलग चीज़। सखावत और समाहत का फ़र्क है, वो आप मैं इस वक्त यहाँ पर उस पेचीदा बहस को छेड़ना चाहता, छोड़िए उस बात को। लिहाजा सैयद शुहदा के साथियों ने, अबुल फजल अब्बास ने जो पानी नहीं पिया, तो ये बहादुरी की तजल्ली दिखाई या हुसैन इब्न अली से मोहब्बत की तजल्ली दिखाई? बहादुरी की तजल्ली वहाँ दिखाई जहाँ तलवार चलाई, लेकिन पूरा जो वाक़ जनाब अबुल फजल अब्बास की शहादत का है, ये बहादुरी की तजल्ली नहीं है, ये वफादारी हुसैन की तजल्ली है, ये फनाए फिल हुसैन की तजल्ली है। खूब तवज्जो कीजिएगा, अच्छी तरह से इस बात को समझिएगा। ये और बात है कि दोनों चीज़ें, दोनों सिफात कहीं जाकर मिल जाती हैं। खूब अच्छी तरह से चीज़ों को हजम करने की कोशिश कीजिए, रिवायात की रोशनी में चीज़ों को अलग अलग करके देखने की कोशिश कीजिए, क्योंकि जब आप 103 एलिमेंट्स के जरिए कोई कंपाउंड बनाते हैं, किसी का मॉलिक्यूल्स एक से दो हो जाए तो एक तबाही आ जाती है। सरकार ये फातिमा जहरा के घर के एलिमेंट्स हैं 14, ये रसूल खुदा के घर के की औलादे हैं। यहाँ पर आपने जरा सी चीज़ों को दाएं से बाएं कर दिया तो आप रास्ते से न जाने कहाँ भटक जाएंगे। दुरूद पढ़े मोहम्मद आलम मोहम्मद। तो इमाम सज्जाद ने यह काम किया है कि मुसलसल बताया, देखो मुसीबत मसाइब मसाइब। ज्यारत आशूरा में आप क्या पढ़ते हैं? कहीं पर ज्यारत आशूरा में जब आप पढ़ते हैं, ये वो मुसीबत है, जल्लत व अजमत मुसीबतों का फिस समावत है अला जमी अहल समावत, ये वो मुसीबत है जो ज़मीन और आसमान वालों पर बड़ी भारी थी। सजदे में जाकर आप क्या पढ़ते हैं? अल्लाहुम्मा लकल हम्द हम्द शाकिरीना लका अला मुसाबिहिम, जो मुसीबत उन पर तूने परवरदिगार तारी की, जो मुसीबत उन पर आरिज हुई, जिस मुसीबत ने उनको जकड़ा जब उन्होंने सब्र किया। लिहाजा करबला नाम है तजल्ली का, सब्र की। करबला नाम है तजल्ली और तस्वीर का, किस चीज़ की? मज़लूमियत की। दूसरी दलील क्या? जो अहद की रिवायत मैंने आपके सामने पढ़ी थी, पहली मजलिस में या दूसरी मजलिस में मुझे नहीं याद आ रहा, यहीं पर मैंने अहद इलाही की रिवायत पढ़ी थी आपके सामने, उस रिवायत से निकल कर आता है, और इसके साथ साथ उस रिवायत से निकल कर आता है जिसमें हदीस वसीयत जो मैंने आपके सामने पढ़ी। रिवायात के ज़रिए आप समझने की कोशिश कीजिए करबला को, और फिर उसके बाद इमाम सज्जाद इमाम मासूम है। इमाम मासूम को किसी अमल की ज़रूरत नहीं है कि वो ये अमल करे, मगर ये कि मतलूब इलाही हो या वाजिब हो या मुस्तहब हो, इसके अलावा इमाम कोई अमल नहीं करता। मकरूह और हराम को छोड़ता है, वाजिब और मुस्तहब को अंजाम देता है, और कभी कभी उस अमल को भी अंजाम देता है कि जो इमाम की शान के मुताबिक हो, और कभी कभी कोई अमल हलाल हो, इमाम उस अमल को छोड़ देता है। इमाम मासूम भाई आपके सामने वाक़ है, कोई साहब भागे और अमीर मोमिनीन जब घोड़े पर भागे जंग में उनके पीछे तलवार लेकर, तो उन्होंने बड़े नाकाबिल बयान एक काम किया, मौला कायनात ने अपने आँखों पर यकीन हाथ रखा, घोड़ा मोड़ के चले गए कि मैं क्या देखूँ अब आपको, मैं इस हालत में कत्ल करूँ कि लिखा जाए कि अली इब्न अबी तालिब ने बरहना को कत्ल किया? कत्ल नहीं किया,
चले गए, आपके मौला एक दूर से तलवार मारते, ये करते वो कर देते, फुला सोल्यूशन था, किसी और को भेज देते। शान इमामत आपके तसव्वुरात से कहीं आगे। इमामत के पीछे चलने का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि वाजिबात और मुस्तहबात, मकरूहात और मुहर्रमात। इमामत के पीछे चलने का मतलब फना हो जाना है इमामत में, हत्ता उन मराहिल में कि जो इमाम अपनी शान इमामत के मुताबिक अंजाम दे। अगर ये कर लिया तो फिर अबुल फजल अब्बास है इंसान, अगर ये कर लिया तो हजरत अली अकबर है, अगर ये कर लिया तो बीबी जैनब है। हम और आप अपनी दुनिया दीन चलता रहे, बस खबर सुकून से हो जाए, कहाँ शान इमामत और कहाँ हमारी इत्तबा। लिहाजा इस बात को समझिए आप बड़े गौर से। और अब यहाँ तक ये बात आ गई, लेकिन उसके बावजूद अपने बाबा की कब्र की ज्यारत को जा रहे हैं, जनाब अमीर की ज्यारत को जा रहे हैं, ये इस तसव्वुर बातिल पर खत बुतलान खींच रहे हैं कि देखो तुम जिस मरहले पर भी तकवे के हो, गिरिया करना मतलूब इलाही है बजात खुद। वो सैयद सज्जाद जो नमाज शब पढ़ रहे हैं, वो सैयद सज्जाद जो दुआ अबू हमजा सुमाली पढ़ रहे हैं, वो जो इतने सजदे कर रहे हैं कि पेशानी पे गट्टा पड़ गया और साल में दो दफा तरशवाना पड़ता था हज्जाम को बुलाकर, इतने गट्टे पड़ जाते थे सैयद सज्जाद की पेशानी पर। क्यों गिरिया कर रहे हैं ये 22 बरस का नौजवान? मदीने का एक आम आदमी देखेगा, कहेगा सरकार मैं क्या करूं, दो दिन की बात है, एक दिन में कर रहा हूं, मैं बस खत्म कर रहा हूं मसाइब पे, इससे ज्यादा जाहिर सी बात है कि दो दिन का, तीन दिन का, बल्कि जो चीजें थी वो नहीं सिमट पा रही मुझसे। लेकिन महाराज जो 22 साल के, जब इमाम सज्जाद इमाम हुसैन की शहादत हुई है तो इमाम सज्जाद की उम्र 22 बरस की थी। 22 बरस का लड़का नौजवान है, मदीने में गिरिया करता है, पानी देख रहा है गिरिया कर रहा है, खाना देख रहा है गिरिया कर रहा है, कसाई दुम्बे को ज़िबा कर रहा है गिरिया कर रहा है। भाई तूने इसको पानी दिया था? हाँ दिया था, हम आपके नाना की उम्मत हैं, मेरे बाबा को प्यासा शहीद किया गया। अच्छा मदीने के लोग ये नहीं कहेंगे कि बस भी कीजिए, अब आप एक दिन दो दिन तीन साल चार साल पाँच साल दस साल 15 20 25 30 35 साल गिरिया? अगर सिर्फ गुनाह मिटाने के लिए है तो इतनी लंबी लंबी नमाजें, और कौन से गुनाह किए आपने? नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक खाकम बदन, कौन सा फिस्क फुजूर वाला काम किया है? खुदा इससे कहीं बड़े बड़े गुनाहों को एक मुख्तसर सी तौबा के जरिए बख्श देता है? रातों को खजूर और जौ की रोटियां गरीबों के घर में देकर आ रहे हैं, एक कदम चलाएं गुनाह बख्श देगा खुदा? तो कौन सा गुनाह नऊज़ु बिल्लाह खाकम बदन सैयद सज्जाद ने किया? सैयद सज्जाद बता रहे हैं, ये बिल इल्तिज़ाम ये खबर पहुँचा रहे हैं हम तक कि देखो मेरे बाबर पर गिरिया सवाब और गुनाह की बात नहीं है। कैफियत तुम्हारे दिल की क्या है करबला के वाक़े का मुतालिया करके, नोहा खान से सुन के, जाकिर के मसाइब सुन के। करबला का वाक़या सुनकर गिरिया करना तुम्हारे दिल की तहारत की अलामत है, क्योंकि करबला के वाक़े को सुनकर मेरे नाना रसूलुल्लाह सैयदा गिरिया करते हैं। तुम्हें गिरिया आता है कि नहीं आता? अगर आता है समझो वसला कल्ब फातिमा, तुम्हारा कल्ब फातिमा से जुड़ा हुआ है। इस मसले को सैयद सज्जाद ने अपनी 35 बरस की जिंदगी में वाज़ह किया है। और फिर उसके बाद अगर कोई इल्ज़ाम लगाए, बच्चा था बेचारा नौजवान था 22 बरस का, बाप बूढ़ा तो नहीं था 57 बरस का था, मार दिया गया, तो एक अजीब नफ्सियाती आलम तारी है इस नौजवान पर, गिरिया ना करे तो क्या करे? अब रसूल का पोता है नवासा है, बर्दाश्त करो जहाँ आता है गिरिया। और घर की ख्वातीन से भी कह रहा है कि गिरिया करें, भाई दसियों बड़े काम हो गए। घर की ख्वातीन से ये नहीं कहा वाक़े हर्रा पर गिरिया करें, क्योंकि आज की करबला वाक़े हर्रा है। घर पे घर की ख्वातीन जो गिरिया करने वाली थी उनसे ये नहीं कहा कि जो क़याम तवाबीन में कत्ल हुए बाबा के खून का बदला लेने की वजह से तवाबीन शहीद हुए, मुहिब अमीर मोमिन थे, इमाम हुसैन की मोहब्बत में शहीद हुए, उनके घर वालों के साथ क्या किया गया किसी को नहीं पता। कहा कि अच्छा इमाम हुसैन पर तो गिरिया हो रहा है, एडिशनल वैल्यू नऊज़ु बिल्लाह इसमें यह भी लगा लीजिए आप। ये मैं मजाक में नहीं कह रहा, यह मौका मजाक का नहीं है। उन लोगों की मैं इस्लाह करना चाहता हूं जो कहते हैं करबला में एडिशनल वैल्यू। करबला तमाम वैल्यूज की रूट है, इसमें कोई वैल्यू ऐड करना इस करबला में निजासत मिलाने के मुतरादिफ है। इमाम सज्जाद ने कहा कि आप जाकर, हाँ मर्जिया पढ़ने वाले आए कभी कभी इस वाकयात की जानिब इशारा करके गए, लेकिन अहले बैत की खवातीन ने क्या किया? गिरिया किया शुहदाए करबला पर। तेल कब डाला सर में? जब उबैदुल्लाह का सर आया। सुरमा कब लगाया? जब उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद का सर आया। एक साल तक बीबी रुबाब बैठी रही धूप में। क्यों बैठी रही धूप में?
किस वजह से बैठी रही धूप में एक साल तक, रातों को अंदर आती थी, न सर्दी न गर्मी। यानी जनाब रुबाब खुद गुफ्तगू करना जो तारीख में कई घंटे चाहता है इस बीवी पर सलवातुल्लाह व सलामु अलैहा, ज़ौजा हुसैन इब्न अली सलामुल्लाह अलैहा, खुदा नसीब करे जनाब सैयदा की बारगाह से और आलाल्लीन में मकाम अता फरमाए। ये दुआ मैं इसलिए नहीं कर रहा बीबी रुबाब के लिए कि बीबी को ज़रूरत है, इसलिए कि जनाब सैयदा कहें हाँ तुमने भी हमारी बहू के लिए दुआ की। उसके लिए तारीख खंगालिए, जाकर तारीख खंगालिए कि किस मरहले पर किस बीबी की फजीलतें किस तरह से जिक्र की गई हैं। लिहाजा 22 बरस का लड़का है, ज़रा नफ्सियाती दबाव का शिकार हो चुका है, तो क्या करें, अब गिरिया करने दो? नहीं, अगर ये नौजवान होता मदीने का कोई कम पढ़ा लिखा तो हम कह सकते थे भाई इसकी सहीवत सज्जादिया जाकर देखो, उन दुआओं को पढ़ के समझ में आएगा कि ये हुसैन का मामूली बेटा नहीं है, ये फ़लसफ़ा कलाम मंतिक ना जाने इल्म मारफत तौहीद नबूवत के इसको मारिफ वो पता है जो मदीने में किसी को नहीं पता। अगर ये गिरिया कर रहा है इसका मतलब ये कि गिरिया हुसैन पर किसी की समझ में नहीं आ सकता। दुरूद भेजे मोहम्मद आल मोहम्मद। आपने तवज्जो की? अच्छा अब ख़त्म कर रहा हूँ गुफ्तगू को मैं, यानी बिल जबर ख़त्म कर रहा हूँ, बिल इजबार मजबूर होकर एक वाक़या सुनाऊँ आपको। अबान इब्न तगलिब, क्यों मैं सुना रहा हूँ, क्योंकि छठे इमाम ने फरमाया लकत औजा कल्बी मौत अबान, अबान इब्न तगलिब की मौत ने, छठे इमाम फरमा रहे हैं मेरे दिल को दर्द में मुब्तला किया है। ये मामूली आदमी होगा? नहीं, अबान की मौत ने मुझे गमगीन कर दिया, मेरे दिल को दर्द में मुब्तला किया, दर्द उठा है मेरे दिल में। इमाम सादिक फरमा रहे हैं, किसका शागिर्द है? सैयद सज्जाद, इमाम बाकर और इमाम सादिक अलैहिस्सलाम का। तरबियत देखिए इमाम की क्या है, सबसे पहले जो आया इमाम सज्जाद की तरबियत में, और खुदा मगफिरत करे वाकयान हज़रत आगा बुज़ुर्ग तहरानी वमादरा का मन आगा बुज़ुर्ग तहरानी, वाकयान अजीब अजूबे दहर है ये शख्स, और इंतकाल हो गया 40-45 साल 50 साल पहले शायद, और इन्होंने किताब लिखी है अज़रिया इला तसानीफ़ शिया, यानी इंसाइक्लोपीडिया है कि जो शिया उलमा की कुतुब हैं 1400 साल में लिखी गई, उनकी लिस्ट लिखी है इन्होंने, फ़लानी किताब फ़लाने लिखी जर्मनी में वहाँ पर है, फ्रांस के उस किताब खाने में है, नजफ़ में यहाँ पर है, हैदराबाद दक्कन में वहाँ पर है, लखनऊ के फ़लाँ किताब खाने में है, राय तो बख़त तही शरीफ ये मैंने खुद देखा, ये लुबनान में वहाँ। तो ये 50-60 साल पहले ये काम करना नामुमकिन था, और लेकिन वाकई खुदा जनाब अमीर से बेहतरीन अजर अता फरमाए। अजीब इंसान था ये मर्द मुजाहिद, बड़ा अजीब इंसान था। बहरहाल आजकल तो आपको पता है हुल्लड़बाजी ज़्यादा है, पढ़ाई लिखाई की बातें तो आपको कम सुनने को मिलती हैं, तो मैं ज़्यादा आपका वक्त बर्बाद ना करूँ आगा बुज़ुर्ग तहरानी की बात करके। वहाँ पर उन्होंने लिखा है कि अबान इब्न तगलिब ने 3 किताबें लिखी हैं, क़िरातुल कुरान, तफसीरुल कुरान लतीफ़ व तफसीरु गरीबुल कुरान, कि कुरान की अजीब बातों की तफसीर, कुरान में जो अजीब बातें, कुरान की क़िरात कितनी तरीक़ों पर आई है, क्या क्या क़िरात के क्या माने, कैसे क़िरात की जाए कुरान की, और तीसरी कुरान में जो डेलिकेट और सोफिस्टिकेटेड चीज़ें उनकी तफसीर। ये किताब कहाँ है, किसके पास है, क्या है, बाहर निकल। तो ये अबान इब्न तगलिब, क्या तरबियत थी, न फेसबुक न व्हाट्सएप न कुछ, इमाम के पास आ रहा है, बनू उमैया के दौरे हुकूमत में मदीना मौजूद है, और उसके बावजूद वहाँ पर इमाम ने तरबियत कैसे की है। कोई शख्स आता है अबान इब्न तगलिब के पास, कूफी है और अबू सईद कुनियत है, और छठे इमाम के पास जब जाता था ये, तो इनके पोते ने नकल किया है कि मेरे दादा जब जाते थे छठे इमाम के पास, तो मेरे दादा के लिए छठे इमाम कहते थे तकिया लाओ रखो इसके पास, और छठे इमाम तसाफहा मुसाफिया फरमाते थे व तनकहू और गले लगाते थे। ये मुसाफिया करना, इमाम हर एक से हाथ नहीं मिलाते थे कि आप ज़बरदस्ती इमाम से हाथ मिलाएं छाना झिंझोड़ कर, मुसाफिया तो कर लीजिए, नहीं, आप यहाँ सुन्नत है क्या है, अब ये सुन्नत आप इमाम को सिखाइएगा क़यामत में, मैं इमाम को सिखाने के लिए यहाँ नहीं बैठा, इमाम की सीरत बताने के लिए बैठा हूँ। उसके बाद तकिया मंगवाते थे बिठाते थे, और जब मर गए मौत आ गई अबान को, कहा मेरे दिल को दर्द हुआ। तो किसी ने इससे आकर पूछा कि
कम शहदा मा अली इब्न अबी तालिब, कितने लोग अली के साथ रहते थे रसूल के बाद, क्या हुआ था? कहा कि अरा का तुरीद तसअल, मैं ये समझता हूँ कि तू ये सवाल करना चाह रहा है कि सहाबा में अफजलियत का मेयार क्या है। सवाल कुछ है, अबान ने सवाल कुछ और कर दिया, तू ये सवाल करना चाह रहा है। उसने असल में तो यही सवाल था। अब आप समझ लीजिए अबान इब्न तगलिब किस मरहले पर है। कहा कि हाँ यही पूछना चाह रहा था। कहा मा अरा फीहिम फजलन इल्ला बित्तबाइहिम अलियन, मैं सहाबा में कोई फजीलत अगर देखता हूँ तो इस बुनियाद पर कि ये कितनी ज़्यादा अली की पैरवी करते थे। ये व्हाट्सएप का ज़माना नहीं था, ये फेसबुक नहीं था, बुनियादी अकीदा आपके बच्चों को नहीं पता। यह है तरबियत, क्योंकि नहर जमजम से मुत्तसिल था ना, हर आड़ी तिरछी फेसबुक इधर उधर जाके तो इमाम से मुत्तसिल हुई ये तो। और अब इमाम सज्जा इमाम सादिक की फजीलत, जो इमाम ने मोहर लगाई, कहा कि इज्जिस फिल मस्जिद व अफ्तिल लिन्नास फइन्नी उहिब्बु अन युरा फी शियाती मिस्लुक, मस्जिद में बैठा अबान इब्न तगलिब, मस्जिद में बैठा करो और लोग जो मसले शरी पूछने हैं फतवा दिया करो। इमाम सादिक मदीने में हैं, कह रहे तुम फतवा दिया करो लोगों को, मुझे मोहब्बत है, ये बात पसंद है कि मेरे शियों में तुम जैसे लोगों को देखा जाए। अबान ने कहा यमन रसुल्ला, आपने इजाज़त तो दे दी है, लेकिन जब लोग आते हैं मुझसे सवाल करते हैं तो मैं कहता हूँ मैं जवाब नहीं दे सकता, मेरा पीछा नहीं छोड़ते। कहते नहीं आप जवाब दीजिए। इसका मतलब ये है कि सोशल वैल्यू भी अबान इब्न तगलिब की बहुत बड़ी थी। मैं मजबूर हूँ जवाब देने पर, अगर जवाब दूँ जो मेरा फतवा है तो एक मुसीबत, अगर जवाब दूँ उनकी पसंद के मुताबिक जिसको वो अपना मर्ज़ तकलीद मुश्तरद मानते हैं तो मेरे लिए मुसीबत। क्यों? क्योंकि मैं उस फतवे को सही नहीं मानता, क्या करूं? इमाम ने कहा जो शख्स आ रहा है तुम उसको उसी की फ़िक्र के मुताबिक फतवा दो। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि न सॉफ्टवेयर, न किताबें, न मदरसे, न मदरसे। अबान इब्न तगलिब को मदीने में जितने फ़िक्ही स्कूल ऑफ थाट हैं सब पर इतना उबूर है कि मरकज जो एकेडमिक मरकज है मदीने का मस्जिद नबवी, वहाँ बैठकर जो जिस इमाम का फतवा मांगना चाहे अबान फतवा देंगे। मस्जिद में थोड़े फासले पर किसी और इमाम का दर्स हो रहा है, वहाँ पर वो फकीह बैठा है, यहाँ पर ये मुफस्सिर बैठा है, वहाँ वो मुदर्रिस बैठा है, अगर चेक करवा लिया आबरू क्या रहेगी? ये अबान इब्न तगलिब सरकार सैयद सज्जाद के शागिर्द हैं। आपने तवज्जो फरमाई कि इस तरह से इमाम ने अपने इल्म को फैलाया। और इमाम ने फरमाया सैयद सज्जाद ने कि 5 या 10 बंदा आदमियों से ज़्यादा, बाज ने 150-200 तक तादाद लिखी है, लेकिन खालिस शागिर्द इमाम के उतने नहीं थे, कोई नहीं पहचानता इमाम को। इमाम गए हज के लिए, हजरे असवद का बोसा लेने, हजरे असवद का बोसा लेने गए, उसी वक्त हिशाम आए हुए दमिश्क से। हिशाम कौन? वलीद का भाई। वलीद कौन? बनू उमय्या का बादशाह। लोग जगह नहीं दे रहे बादशाह सलामत के भाई को, क्या किया जाए? बादशाह सलामत के भाई को जगह नहीं मिल रही, खड़ा हुआ है। इमाम सज्जाद गए, भीड़ काई की तरह फटी, इमाम सुकून से गए, आराम से बोसा दिया और वापस आ गए। अच्छा अब इनको बड़ा सीख पा हुए, अंगारे लग गए, हम बादशाह के भाई हो गए दमिश्क में, ये खाने काबा है, तुम हो गए किसी ओहदे पर डायरेक्टर कमिश्नर असिस्टेंट कमिश्नर SSP चेयरमैन मैनेजिंग डायरेक्टर, घर में अपने ऑफिस में इमाम बाड़े में आयो, इमाम हुसैन के आज़ादार हो, यहाँ पर अपनी औकात पे रहो। औकात क्या है तुम्हारी? आज़ादार। हमारी औकात क्या है? बल्कि हमारी औकात तो ये भी नहीं है, ज़ाकिर अहले बैत। अगर इसी टाइटल के साथ खुदा मुझे मौत दे, कब्र से उठाए, पुलिस सिरात पर चलाए, इसके अलावा कुछ नहीं चाहिए। वो शहनशाह मसाहिब बहरुल फजाइल अपना पथारा कहीं और जाकर लगाएं, और वो ट्रस्टी और मुंतजमीन अपना पथारा और दुकान अपनी कहीं और जमाएं कि जिनको बीमारी है छूत की, बैनुल अक़वामी शोहरत याफ्ता, यानी ये शख्स अहले बैत का जाकिर होने के बावजूद इससे बढ़कर कोई और टाइटल देखता है तो ठीक है, चलाओ मियाँ अपनी दुकानें पथारे लगाओ, कोई मसला नहीं है, खुश रहो। तो वाकया क्या हो रहा था? बादशाह हो गए तुम दमिश्क में, यह है खाने काबा, यह है मक्का, यहाँ पर खुदा के अलावा इमाम सज्जाद अगर हो किसी की नहीं चलेगी। चिराग़पा हो गया, सीख पा, आग लग गई, अंगारे लग गए,
ये कौन है दुबला पतला नौजवान जिसके चेहरे पर इबादत के आसार हैं? ये चला गया, भीड़ छटी, सुकून से बोसा दिया, आ गया, धक्कम पेल कुछ नहीं, इज्तेहाम कुएं से कुआं उछल रहा है। एक शामी खड़ा था वहां पर, कहने लगा मन हाजा, ये कौन है? हशाम ने कहा ला आरिफ हूं, मैं नहीं जानता, झूठ बोल रहा था, जानता था। क्यों ना जानोगे कि तुम्हारा बाप इसी नौजवान को कैद कर चुका है एक दफा इसकी इमामत के जमाने में, तुम कैसे नहीं पहचानोगे, साजिशें कर रहे हो। इधर फरजदक खड़ा था, फरजदक ने साहब कमाल का काम किया, अफजल तरीन जहाद किया फरजदक ने। वो जहाद क्या किया, इमाम सज्जाद की शान में एक बड़ा तवील खुतबा पढ़ा हिशाम के सामने, या साइदी ऐन हल जुदो वल करमू हिंदी बयान बहु कदमू, ऐ पूछने वाले तूने ये पूछा है, अगर तू ये पूछ कि करम सखावत बख्शंदगी कहाँ पर है तो मेरे पास इसका बयान है वो कहाँ पर है, आ मैं तुझे बताऊँगा। हादी यारफुल बताओ, ये वो है कि जिसको मक्का मदीना मिना खाने काबा सब जानते, वल बैत तो यारफ हूँ वल हिल वल हरम, हिल इसको जानते हैं, हरम इसको जानता है, खाने काबा इसको जानता है। और फिर फरमाया पलई सकौल का ला आरफ बज़ाहिर अलब यारफ मन अन करता हूँ वल आजमू, ए हिशाम तूने जो ये कहा कि मैं इसको नहीं जानता तो ये सैयद साजिदीन को कोई नुकसान नहीं पहुँचाएगा, क्योंकि जिसके बारे में तूने कहा है कि मैं नहीं जानता पूरा का पूरा अरब और अजम इसको जानता है कि ये कौन है। लो यालमुल हजर मन जा यल्थिमु लखर्रा यल्थिमु मिन्होमा वुत्यल कदमु, अगर ये हजर अस्वद जान लेता ना, समझ लेता कि कौन इसको चूमने आ रहा है, तो ये अपनी जगह से गिर पड़ता और चूमता उन मकामात को कि जहां सैयद सज्जाद के कदम छुए थे। अब वो बादशाह सलाम, एक दफा दुरूद भी, अब बादशाह सलामत का भाई था, गुस्सा आ गया, फरजदक को जेल में बंद करवा दिया, इमाम ने पैसे भिजवाए काफ़ी बड़ी रकम, और फिर उसके बाद उसने वापस भिजवाए, इमाम ने फिर भिजवाए कि हम जानते हैं तुमने खुदा के लिए कहा है, खुशनुदी खुदा के, लेकिन बहरहाल रखो ये पैसे, रखे उसने। ये एक अलग तवील, बड़ा तवील का सीधा है। बहरहाल इमाम ने ये 35 बरस किस तरह से गुजारे, जब रावी ने इमाम से कहा कि यबना रसूलुल्लाह अब आप गिरिए को अपने ख़त्म कीजिए, आप कब तक रोते रहेंगे, फरमाया याकूब का एक यूसुफ खोया था, गुम हुआ था, याकूब जिंदगी भर गिरिया करते रहे, यहाँ तक कि गिरिया की वजह से आंखें सफ़ेद हो गई, मेरे 18 यूसुफ करबला की ज़मीन पर जख्मी मौजूद थे, मैं किस तरह से गिरिया ना करूँ। बस एक दफा इमाम मदीने में है, साजिशें की गई, इमाम किसी पॉलिटिकल मूवमेंट का हिस्सा नहीं थे, इमाम को क्यों जहर दिया गया, हसद जलापा बनू हाशिम से कि बनू हाशिम की औलादों की इतनी इज्जत मदीने में, जबकि 95 हिजरी तक, 60 हिजरी से लेकर 95 हिजरी तक के वाकयात अगर आप तारीख में पढ़ें तो आपको बनू उमैया के रवैये बड़े अजीब व गरीब मिलेंगे। मसाइब की मंजिल है, मैं इसको बात को फैलाना नहीं चाहता, लेकिन आपकी समझ में आएगा कि बीमारी थी बनू उमैया की, नफ्सियाती खलजान का शिकार थे, नफ्सियाती बीमारियों में मुब्तला थे बनू उमैया और बनू अब्बास, जो फातिमा जहरा की औलादों को कत्ल करते रहे। इस नफ्सियाती बीमारी का मतलब यह नहीं है कि बीमार था लिहाजा नासमझी में गुनाह हुआ, इस नफ्सियाती बीमारी का मतलब यह है कि हक को हक ना माना, रसूल को रसूल ना समझे, कुरान को कुरान ना माना। बस एक दफ़ा इमाम सज्जाद को जहर दिया गया, आइम्मा को जो जहर दिया जाता था उसकी तासीर मुख्तलिफ होती थी, इमाम हसन को जो जहर दिया गया खून की कैहुल, अमीर मोमिनीन को जो जहर दिया गया मौला का चेहरा जर्द हो गया, इमाम मोहम्मद तकी को जो जहर दिया गया प्यास की शिद्दत बढ़ गई इमाम की शहादत से पहले, इमाम सज्जाद को जो जहर दिया गया इमाम में चलने फिरने की ताकत ना रही। एक दफ़ा इमाम ने अपनी वसीयत बयान फरमानी शुरू की इमाम मोहम्मद बाकर से, और उसके बाद बाज़ मौर्रिखीन ने एक अजीब जुमला लिखा है
कि इमाम सज्जाद ने वसीयत की कि बेटा मेरे नीचे जो ये बिछोना बिछा हुआ है ना, ये जो दोशक है, ये जो गद्दा है, ये जो दुलाई है, कालीन है, दरी है, इसे खींच लो। सबब दरियाफ्त किया गया। इमाम ने अजीब वजह बताई कि जब मेरा बाबा घोड़े से ज़मीन पर गिरा था, मैं अपने अल्फाज में बयान करूँ आपसे, मैं अपने अल्फाज में, मुझे आप ये बताइए, अबुल फजल अब्बास ने पानी ना पिया। मैं आपसे पूछता हूँ, अगर पानी पी लेते तो तब भी मौला प्यासे शहीद होते? पानी ना पिया तब भी मौला प्यासे शहीद हुए? तो अबुल फजल अब्बास के पानी पीने या ना पीने का मौला पर असर कोई ना पड़ा? मोहब्बत में फना इतनी है अबुल फजल अब्बास हुसैन इबन अली की कि शहादत से पहले पानी पीना गवारा नहीं कर रहे। मौला हुसैन की मोहब्बत में सैयद सज्जाद इतना फना है कि बाप की लाश जब घोड़े से जमीन पर गिरे तो करबला की तपती हुई रेत पर तीरों पर मौलक रहे, तीरों के पिछोने पर मौलक रहे, और हुसैन का बेटा ज़ैनुल आबिदीन जब शहीद होने लगे तो उसके नीचे बिछोना हो, बस एक दफा बिछोने को खींचा। बिछोने को खींचा गया, गुसल दिया गया। गुसल देते वक्त इमाम के बदन पर दो तरह के जख्मों के निशान थे, एक तो उन जंजीरों के रस्सियों के थे कि जो फौज अश्किया इमाम को कैद करके लेकर गई थी, दूसरा निशान खजूर की उन टोकरियों का था जो फातिमा का बेटा रात की तारीकी में मदीने के गुरबा में तकसीम करता था। मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूं, इनमें से कोई भी इमाम को इमाम नहीं समझता था, लेकिन मौला सज्जाद तब भी खैरात तकसीम कर पजीता में वसीयत की। बड़े एहतराम के साथ इमाम सज्जाद को मोहम्मद बाकर ने बकी की ज़मीन में सुपुर्द खाक किया, इमाम हसन मुश्तबा के पहलू में, दादी फातिमा बिनते असद के पाए मुबारक के पास। घर में आए वापस, लोगों ने इमाम बाकर को बताया, मौला आपके बाबा की ऊँटनी थी जिस पर आपके बाबा ने 25 मरतबा हज किया था, वो कब्र पर गई है सैयद सज्जाद के, अपनी गर्दन को टेक दिया, आंखों से आंसू निकल रहे। इमाम बाकर गए, कहा कि चली जा वापस, खुदा तुझ पर रहमत नाजिल करे। ऊँटनी ने इमाम बाकर का हुक्म माना, चली गई। दूसरे दिन फिर यही हुआ, इमाम बाकर ने यही काम किया। तीसरे दिन फिर यही काम हुआ, लोगों ने आकर बताया। इमाम ने कहा अब इस ऊँटनी को कुछ मत कहना, अब इस ऊँटनी को कुछ मत कहना, लगता यह है मेरे अल्फाज के मुताबिक कि यह हुक्म खुदा के मुताबिक ये कर रही है। अब इमाम बाकर ने दखालत नहीं दी। इस ऊँटनी ने अपनी गर्दन को इतनी दफ़ा इस गर्दन पर के बल रखा कब्र पर कि गिरिया करते करते ये ऊँटनी कब्र सैयद सज्जाद पर मर गई। मैं कहूँगा इस ऊँटनी से मुखातब होकर कि इस ऊँटनी ने इमाम हुसैन के ज़ख्मी जिस्म को नहीं देखा था, इस ऊँटनी ने इमाम सज्जाद ने जिस तरह से अपने भाइयों के ज़ख्मी बदन को खून और खाक में आगिश्ता देखा था, उस तरह से ऊँटनी ने नहीं देखा था। मैं कहूँगा मौला आपके बाबा आपकी ऊँटनी बर्दाश्त ना कर पाई आपके गम को, सैयद सज्जाद ने किस तरह से कत्लगाह के मंजरों को बर्दाश्त किया होगा, सैयद सज्जाद ने किस तरह से बहनों और फूफियों के करबला से कूफे और कूफे से शाम के सफर को बर्दाश्त किया। اللهم كن وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آله في هذه الساعة وفي كل ساعة مريم حافظ الله على الناس Thank you.
Fazendo você não mais tarde, então, o que eu vou ver, eu vou mandar você.